गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून एवरीबॉडी. एम आई ऑडिबल? यस मैम. यस मैम, गुड आफ्टरनून. सो लेट्स स्टार्ट विद आवर 17th सेशन. बिफोर दैट आई वुड लाइक टू विश यू ऑल हैप्पी अक्षय तृतीया. अक्षय तृतीयेच्या सगळ्यांना शुभेच्छा. अक्षय तृतीया इज अ व्हेरी गुड मुहूर्तम फॉर सोइंग द सीड्स ऑफ द गोड्स. मराठीमध्ये असं म्हटलं जातं की अक्कितीचं अळ आणि बेंद्राला फळ. सो व्हॉट एव्हर गोड्स दे आर कल्टिवेटेड इन द गार्डन. माय ग्रँड मदर यूज टू से दिस दॅट अक्कितीचं अळ, अळ मीन्स द सोईंग पॅटर्न इन विच द गोड्स आर गोड सीड्स लाईक पम्पकिन, बेटर गोड, ड्रिप गोड, स्नेक गोड, ऑल दीज गोड्स दे आर देअर सीड्स आर सोन ऑन दिस डे. अँड in 2 months after that we can get the vegetables from our garden through that or from the farms. So today's topic is nutrition garden, which is very important. Many of you were very much interested. It is on demand, we can say. Of course it was included in our syllabus, but purposely we have kept 2 sessions of ours. Is her limitation, but she has crossed it. And she is doing very well. So she is going to discuss about its importance of course. Though it looks like a very small topic, nutrition garden, or we said Parasva kitchen garden. Worldwide, the goals of food security, then malnutrition, as well as organic food, they are fulfilled. These are the global goals, we can say, and they are fulfilled with this kitchen gardening aspect. So all the government, various forest department, all of them, they are now promoting the nutri gardens. Government of Maharashtra is also promoting the nutri gardens at village level, so that the bachat gat, self help groups of women, can grow their own vegetable and they can fulfill their needs of nutrition, vitamins, whatever. So of course it is economically beneficial as well as ecological importance. When we want to grow the organics, so this is a basket of vegetables gifted by Deepali today morning, so purposely I have kept it in front. So all these can be grown in your gardens. Again, the space is not limit, it should be chemical pesticide free, because pesticides, they are having a very bad effect on ecology as well as health. The diseases like cancer, they are growing at cytological level, we can say at cellular level. The nucleus gets harmed and there is no repairing when it gets harmed with such a poisonous chemicals. People have realized that and accepted that truth now. In the beginning of my first lecture, I told, read the book Silent Spring. Mooka Vasanta is its translation, or Stolen Harvest by Vandana Shiva, through which you can get the facts about the bad effects of the pesticides. So pesticide free, chemical free vegetables, you can to welcome again Dr. Pramila Battase, who is deliver her lecture on this topic today. So we all are knowing Pramila. Apart from being doing her PhD in chemistry, she is promoting very nicely the organic solutions for growing the vegetables in your backyards, in your on your terraces, as well as in your baskets or small pockets also. So I request Pramila to start her today's lecture. Today we are not going to have the interactive session because Pramila is busy in another session immediately after completion of this session. And tomorrow again she is having session in which we can ask our queries. So Pramila, you can start with your presentation and lecture. So it is a very nice and interesting topic for all of us. Thank you very much. I welcome Pramila, and I would like to invite you for this session. Am I audible to you? Am I audible, ma'am? Yes, ma'am. Okay. Thank you, Dhanashri ma'am. Actually, she is my guru, and I would like to thank
this organization, IWSA, BK College, Vengurla, and Dhanashri ma'am also for giving me this opportunity to present in front of you. Let me go for my presentation first. Okay, is it visible? Yes, ma'am. Okay. Very interesting topic today. Nutri Garden or Nutrition Garden, we can say. Dhanashri ma'am to introduce karke diya hai bahut acha. Now let me try to fulfill her expectations from me and of course for all of you. Today's topics or point to be covered in today's lecture, the importance of Nutri Kitchen Garden, vegetables and their role in our nutrition, and vegetables in Nutri Kitchen Garden. And remaining three topics, those are for tomorrow. Actually, it's a continuous presentation. Half I am presenting today and half for tomorrow. First question arises in mind, why Nutri Garden? Actually, we are getting sufficient food nowadays. कोई भी भूखा नहीं सोता है हमारे देश में. सबको खाने के लिए पूरा मिल रहा है अनाज वगैरह. But we are getting food. What about nutrients? जो भी हरित क्रांति का देन हमें मिला है. Actually, in early decades, 70th decade of this century, अनाज का shortage था. अकाल में हमें किसी से अनाज लाना पड़ता था या कोई देते थे. एवरीबडी ऑफ यू मस्ट बी अवेयर ऑफ दैट. अभी आज वो सिचुएशन नहीं है. सब पेट भर के खा सकते हैं. बट व्हाट वो जो मिल रहा है वो फूड है, उसमें न्यूट्रिएंट्स नहीं है. एंड दैट इज बिकॉज ग्रीन रिवॉल्यूशन जो भी हुआ है, हरित क्रांति 1970 के बाद, कुछ हमारे यहाँ ऐसा नहीं हो रहा है कि अभी समर है, बारिश आना अभी बहुत लंबा दूर है और हमें अनाज घर का खत्म हो गया है और किसी को नहीं मिल रहा है, किसी से इंपोर्ट करना पड़ रहा है. वो सब नहीं है. देश हमारा स्वयंपूर्ण हो चुका है. बट वो स्वयंपूर्णता के लिए हमारी बहुत कुछ हमें खोना पड़ रहा है. एंड बिकॉज ऑफ वो स्वयंपूर्णता पाने के लिए बस जो खेती में से आ रहा है उसका उत्पादन बढ़ाओ, ये एक ही नारा जो लगाया गया था. उसके लिए बहुत सारे पेस्टिसाइड्स एंड बहुत सारे केमिकल फर्टिलाइजर्स अब यूज कर की जा रही है. एंड वो एक वजह है कि बहुत कुछ हम उसका ड्रॉबैक अभी समझ में आ रहा है. एंड टू ओवरकम दैट हमें थोड़ा न्यूट्रिशन पे ध्यान देना है. हमें थोड़ा हमारा हेल्थ जो है उस पर ध्यान देना है कि क्या हम खो रहे हैं, क्या हम पा रहे हैं. That is why nutrition garden comes into picture now. So difference between food and nutrition. हमें food तो मिल रहा है, but nutrition, if we are lacking nutrition, तो उसका क्या है reason? Exact difference क्या है food और nutrition? हमें nutrition का क्या हो रहा है? So just try to understand. Food is hunger and nutrition is our health. Food is necessity, while nutrition is essential. Food is our body, but nutrition is the soul. And finally, nutrition from food is very important part for human health. And so instead of talking on food, we are talking nutrition on nutrition today. Or we are thinking how these nutrients can be achieved
through our food from our own garden. From where we can get nutrition, of course, for ourselves, from our Nutri Kitchen Garden. So the Nutri Kitchen Garden is very important word, not just a garden or not just a kitchen garden. It should be a Nutri Kitchen Garden. And Nutri Kitchen Garden is defined where nutrient-rich crops are grown in residential houses to meet the requirements of family of all year round. It is a low-cost, sustainable approach for reducing malnutrition and increasing awareness of vegetable consumption. Of course, on these last sentences, our government is also acting, and many social institutes, they are working on NutriGarden concept for the rural area development and for to work on their malnutrition in rural cases, of course. So depending on that, this is the basic model suggested by many organizations for this rural area. It is just a circular, very well planned garden. And in between, there are ways. These are the ways. Excuse me? Yes. Are you forwarding the slides? Yes, we can't see the slide. You can't see it? No, I can see the first slide, but it is not forwarded. It's on first slide only. Okay, but I am slide only. Now, full screen also, I think. It's full screen only. Okay, no, I'll stop sharing and then again I will continue. Okay. Can you see it now first? Is it visible now? No. Yeah, now it's visible. Okay, what happened? I don't know. No, it's not visible. Not visible. What can I do? Just let me. I will close everything and I will continue it again, okay? Can you hear this now? Yeah, ma'am. Hello? Okay. Yes, it's visible. Yes, ma'am. Tell me about next one, okay? Yes, it's visible and full screen. Okay, second slide. Okay. Is it moving now? Ma'am, it is gone. It's not visible again. Dipali, what is happening? Ma'am, you actually stopped the screen share to restart it again. Okay. Yeah, full screen karachi. Full screen this text mala ha full screen kela nantar ma parat share option yeto. Me full screen la sahe already. Okay. Mm-hmm.
very sorry. Let me confirm it. परत हे करताय का बघा. हो मी परत रिस्टार्ट करते. प्रेझेंट नाव करून शेअर स्क्रीन करून परत स्टार्ट हे करायला. नाही येते ना अजून. नाही येते. प्रेझेंट नाव करून शेअर स्क्रीन करून त्या स्क्रीनवर क्लिक करा. गुगल मिनिमाइज. सगळं प्रेझेंटेशन पण मी नव्यानेच ओपन करते. हे सगळं बंद करते. येते. येस दिसतंय मॅम. हो दिसतंय. मला फक्त एक स्लाइड पुढे हे करून बघा येतंय का. तेच बघते मूव होत नाही. काय प्रॉब्लेम आला इथे? प्रेझेंटेशन मूव होत नाहीये मला सगळं. फुल स्क्रीन न करता कर जमतंय का बघा. दॅट विल बी ऑल्सो. नाही फुल स्क्रीन चा तसा इश्यू नाहीये. अगेन वी हॅव लॉस्ट द स्क्रीन. मीच तो हे केलाय आता. ओके आता मला स्क्रीन मूव होतोय पण तुम्हाला दिसत नाही मोस्टली. हा ते शेअर स्क्रीन ऑप्शन हे झाला मला वाटतं. शेअर स्क्रीन चं ऑप्शन मला एक सांगा. कारण ते होत नाही. प्रेझेंट नाऊला मला काय काय ऑप्शन आहे तिथे. विंडोज येतात. माझी विंडो येते जी मी आता ह्याची ओपन करते. शेअर फुल स्क्रीन येते का? एंटायर स्क्रीन घ्या. हा ओके. राईट ओके मॅम. यू आर प्रेझेंटिंग टू एव्हरीवन. आला पुढची स्लाइड आली. हो हा पुढची आली ना. फोर्थ स्लाइड वर आहे. हो ओके. काय तुम्ही त्याच्या नेक्स्ट तुम्ही मूव होत आहे ना? नाही नाही फोर्थ वरच आहे. हा आता फोर्थ वरच इथे मला हे पण येत आहे सगळे. पण इथून पुढे जा. माझ्या स्लाइड मूव होत आहेत. तुमच्याकडे होत नाही येत आहे मला कळेना. परत एकदा स्टॉप स्क्रीन करून. मोबाईल वरती आहे का ते प्रेझेंटेशन? मोबाईल प्रॉब्लेम यायला नको. मी सकाळी हे सगळं रन करून बघितलं एकदा. परत परत एकदा फक्त सगळं क्लोज करून पुन्हा एकदा नव्याने सुरू करून बघते. थोडा मला वेळ. व्हेरी सॉरी. काय वेळ जातो.
आता माझ्या स्क्रीनवर मला दिसतंय फुल स्क्रीन थिंक टू एव्हरीबडी पण तुम्हाला दिसत नाही स्क्रीन दिसते आता तुम्ही कुठल्या याच्यावर आहात पहिल्याच याच्यावर आहात की परत सेकंड स्लाइड ओके इज इट मूव्हिंग नो आता मला इथे मूव होताना दिसतंय आणि मला मॅम डू यू हॅव अ फोन यू कॅन यूज दॅट टू मॅम लास्ट चान्स मी घेते मी गुगल मीट मधनं पण आधी बाहेर दीपाली मला आता माझं फुल स्क्रीन नाही दिसत आहे मी स्क्रीनवर दिसत नाहीये तुम्ही आम्हाला दिसताय ओके शेअर स्क्रीन परत करता मगाशी एकदा आलेली परत येते पण ती मूव्ह होत नाहीये पुढे तो प्रॉब्लेम होतोय मला परत ट्राय करते मी एरो कीबोर्डच्या एरोने करून बघताय का हा कीबोर्डच्या एरोनेच ट्राय करते आता तुम्ही एक एक स्लाइड क्लिक करून दाखवा ना आम्हाला मॅडम मला वाटतं तुम्ही रेकॉर्डला म्हणून नाही रेकॉर्डिंग वर मी नाहीये सर ते रेकॉर्ड स्लाइड शो ला तुमचा एरो दिसत होता रेकॉर्ड स्लाइड शो मी परत एकदा बघ परत एकदा शेअर करा मग लक्षात येईल
प्रेझेंट नाव करून बघा, बघा आली आहे का तुम्हाला शेअरिंग? येस प्रेझेंट होतीये आता अँड इट्स मुव्हिंग ऑल्सो होतीये. हा आता मुव्हिंग व्हायला लागलाय. ओके बरोबर आहे मॅडम. आता प्रमिलाता यू आर इन यू आर ऑन म्यूट. परत गेली. ठीक आहे मी आता हे केलंय अनम्यूट केलंय. माझा आवाज आहे ऍटलीस्ट आता? येस. ओके ओके दिसतीये? येस. हॅलो युअर ऑडिबल. पण आता स्क्रीन इज ऑल्सो व्हिजिबल. मूव्ह होत नाहीये. हो त्या स्क्रीनवर नेक्स्ट हे करून बघा की स्क्रीन. हा ओके स्क्रीन टच आहे तो पण नाही होते. साईडला जे हे येतात ते आता ओके. येस येस इट इज मुव्हिंग नाऊ. त्याच्यावर क्लिक केलं की होतं. इथन करते मग माझ्या कीपॅड मध्ये पण काहीतरी प्रॉब्लेम आलेला असू शकतो. मे बी इथून अपडेट करते. ओके सॉरी. ओके आता मी आहे ऑडिबल आहे आणि आवाज पण येतोय. येस ठीक आहे मी इथनं ऑपरेट करते. पुन्हा एकदा खूप खूप सॉरी सगळ्यांना, खूप वेळ गेलाय तुमचा. बट ये मॉडेल इट्स ऑल राईट इट्स ऑल राईट इट्स मॉडेल ये मॉडेल सजेस्ट किया रिक्वायर्ड इज अराउंड 1000 to 1300 स्क्वेअर फीट. बट ये जस्ट दिखा रही हूँ मैं कि न्यूट्री गार्डन जब भी आप सुनते हो व्हाट्सएप पर मैसेजेस देख पाते हो कि ये बचतगट वगैरह महिलाओं ने ये किया वो किया तो उस टाइम ये फिगर वो दिखाते हैं. तो फिर पता ये हमें पता चलना चाहिए ऐसा गार्डन क्यों नहीं है. तो मैं बात कर रही हूँ हमारे अपने गार्डन की. निड नॉट बी सर्क्यूलर निड नॉट बी स्क्वेयर कुछ शेप नहीं होगा. है तो ग्राउंड पे है बालकनी में है टेरेस पे है स्क्वेयर है स्क्वेयर नहीं है इट में भी वर्टिकल गार्डन ऑल्सो. सो जो भी है हमारे गार्डन में हमें न्यूट्री गार्डन बनाना है. तो इट मैटर्स कि न्यूट्री गार्डन के लिए हम क्या प्लांट करते हैं किस शेप में करते हैं वो हमारे लिए इम्पोर्टेंट नहीं है. किचन न्यूट्री गार्डन में जाने से पहले हम सोचेंगे कि क्यों न्यूट्री गार्डन क्यों है किचन गार्डन हम क्यों बात कर रहे हैं जहाँ पे हमें पूरे वेजीज हमें हार्वेस्ट करने हैं तो उनकी जरूरत क्या है. अकॉर्डिंग टू फूड साइंस द रिक्वायरमेंट पर हेड पर पर्सन इज अराउंड 300 ग्राम ऑफ वेजीज जिसमें 125 ग्राम लीफी वेजिटेबल्स होने चाहिए 75 अदर वेजिटेबल्स होने चाहिए एंड 100 ग्राम शुड बी ट्यूबर्स कंदमूल जो हम मराठी में बात करें तो वो टोटल आ जाती है 300 ग्राम्स. और एक्चुअली हमारा सर्वे जो है फूड साइंस का सर्वे है मेरा खुद का अराउंड 130 ग्राम्स पर पर्सन पर डे. सो वी आर लैकिंग दैट मच और वो हमें इम्प्रूव करना है. एटलीस्ट हमारे सोचना है कि 130 से हम 360 तक कैसे जा पाएंगे. हर टाइम ऐसा नहीं है कि मार्केट में तो सब मिल रहा है वो लेके आएंगे खाएंगे लेकिन जो भी
पेस्टिसाइड्स एंड केमिकल फर्टिलाइजर्स के वजह से जो एक्स्ट्रा क्रॉप है वो थोड़ा न्यूट्रिशन में कहीं नहीं आ रहा है, इसीलिए बहुत रूरल में ज्यादा है सोचते हैं हम लोग। तो ये अगर हमें बढ़ाना है तो हमें हमारा अपना खुद का किचन गार्डन आना चाहिए, करना चाहिए। और हमारे न्यूट्री गार्डन में, हमारे किचन गार्डन में हम क्या क्या क्यों हम कर सकते हैं कि जस्ट फॉर हेल्दी फूड, वी नीड हेल्दी फूड विच शुड कंटेन विटामिन सॉल्ट्स एंड ऑल इसेंशियल एलिमेंट्स एंड मिनरल्स फॉर अस, देन देर शुड बी अ पॉइजन फ्री फूड फॉर अस एंड इट इज पॉसिबल ओनली फॉर अवर ओन गार्डन एंड ऑर्गेनिक गार्डनिंग। मेडिसिनल प्लांट्स एंड हर्ब्स, ऑल दोज आर इम्यूनिटी बूस्टर्स एंड हेल्थ इम्प्रूवर्स, ऑल ऑफ यू नो। सो वो मेडिसिनल प्लांट्स एंड हर्ब्स भी हमारे किचन गार्डन में हम कर सकते हैं एंड ओवरऑल हेल्थ एंड हैप्पीनेस के लिए हम किचन गार्डन करना चाहिए, न्यूट्री गार्डन करना चाहिए। सो किचन गार्डन में हम जो भी उगाना चाहेंगे उसकी बात कर रहे हैं, तो मैं थोड़ा सा लिस्ट आपको देना चाहूंगी कि जो हम यूजुअली हमारे प्रैक्टिस में जो वेजेस हैं उसमें उसमें से हमें क्या न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं, उसका क्या इम्पोर्टेंस है, क्या मायने रखता है अपने फूड में। तो सबसे पहले इधर आता है स्पिनेच, पालक, फ्रेश स्पिनेच इज, उसमें बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स भी है, पर इधर मैंने जो लिस्ट बनाई है इट इज जस्ट ऑल अबाउट इम्पोर्टेंट और इन व्हाट फैक्टर्स दे आर रिच। सो एम कंटेंट, जिसमें लोह बहुत ज्यादा होता है एंड फॉर इम्प्रूवमेंट ऑफ हीमोग्लोबिन एंड ऑफकोर्स फॉर ओवरऑल हेल्थ स्पिनेच इज वेरी इसेंशियल। और हम हमारे गार्डन में ये ऑल अराउंड द ईयर हम स्पिनेच उगा सकते हैं, हम खा सकते हैं। नेक्स्ट कम्स टू बीटरूट, बीटरूट ये से इसेंशियल है। एक तो बीटरूट जो है खुद रेड वाला हम खाते हैं, वो उसमें आयरन है, विटामिन सी एंड के से परिपूर्ण है, लेकिन उसके लीव्स भी दे आर रिच इन कैल्शियम एंड मैग्नीशियम बहुत है, तो मसल एंड बोन हेल्थ उससे हमारा इम्प्रूव होता है। स्वीट पोटैटोज, पोटैटोज एवरीबडी नोज what we call now usual potato, they are also rich in nutrients, but more than that sweet potatoes mein nutrients rehte hai, it is very rich in manganese and vitamin A and its leaves, potato, sweet potato leaves are having many medicinal properties, like they are blood sugar regulators, they are very helpful for our heart, they are rich in iron. Potatoes are richer in nutrients than our regular potatoes. Tomatoes, next comes to tomato, lycopene content rehta hai tomato mein, it's a color pigment jo tomatoes ko red color deta hai, and same lycopene jo red jo hai, red capsicum hai hum, kalingad jo bolte hai uske, melon ki baat kar rahe hai wo bhi hai, तो ये लाइकोपिन कंटेंट जो है ना, इट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दैट टोमेटोज और मेलॉन्स फॉर बींग एंटी ऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज। सो टोमेटोज आर एंटी ऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज एंड दे रेगुलेट सम टाइप ऑफ कैंसर, सो दे आर सेड टू बी एंटी कैंसर प्रॉपर्टीज इन टोमेटोज एंड दे आर वेरी गुड फॉर आवर हार्ट हेल्थ। नेक्स्ट इज बीन्स, घेवड़ा हम मराठी में बोलते हैं, there are 3-4 types are there, so they are very rich in fiber, 64% fiber rehta hai beans mein, rich in proteins, calcium, iron, magnesium and vitamin B6, so the heart health, then liver health, liver jinka bulky liver ho jata hai cirrhosis case mein, so by the use of beans in our food, and for controlling appetite. And it's simple relation, rich in fiber, it's used for controlling the appetite. Then cabbage, green cabbage and red cabbage, both are good. Red cabbage is more important. Phosphorus and potassium and also fiber. So cabbage is considered for lowering of bad cholesterol in our body. Then bell peppers, you know, yellow and red pepper, red bell peppers, they are very potassium and riboflavins.
that riboflavin deficiency finally leads to Alzheimer's disease, anemia, and many more disorders are there. So to prevent that, to prevent the lowering the probability of Alzheimer's disease, then anemia, these bell peppers are very essential ingredient in our food. Next comes carrot. Everybody knows about carrot. They are great for eye health, and not for what I have listed here. Jitna list kiya hai, utna nahi hai. Uske alawa cauliflower hai, broccoli hai, garlic hai, and many more are there, which are essential for these nutritious values in our diet. So, which nutritious veggies can we grow? मैंने जो list दिखाया है वो तो हम grow कर सकते हैं. मैंने उतना ही list बनाया जितना हम grow कर पाते हैं. उसके अलावा भी बहुत सारे हैं. तो leafy veggies में हम spinach को तो पहले number पे रख देते ही हैं. Fenugreek है, dill यानी कि शेपू बोलते हैं मराठी में, amaranthus, coriander, onion leaves, mustard leaves, and many more are there. You can add taste and your area, and then seasonal choices also there. कौन से season में कौन सा आता है. Fruit vegetables like brinjal, capsicum, ladyfinger, tomato, green chili, that we can grow in our own garden. Then legume class, that is beans. पी आता है उसमें, cluster beans. मराठी names इधर दिए हैं बहुत सारे, इनको ये नहीं पढ़ने हैं. तो ये सब हमारे किचन गार्डन में आ सकते हैं. एंड क्लाइंबर्स फैमिली में जो है गार्ड, बीटल गार्ड है, बीटर गार्ड रिच, जिनके एक्चुअली प्लांटेशन हमें आज करना है अक्षय तृतीया के मुहूर्त पर. मेरे लिए तो मैं आज बीटर गार्ड प्लांट करने जा रही हूँ आज के दिन. और नॉट ओनली फॉर टूडे बट पूरे तीन जो सीजन आते हैं हमारे, विंटर है, समर है, रेनी सीजन है. अब इधर उधर हो जाता है परसेंटेज, बारिश बहुत ज्यादा है तो कभी कभी खराब हो जाता है. फिर भी हमारे किचन गार्डन में ये सब रह सकता है. वर्ड्स में मैंने बताया है, पोटैटोज है, स्वीट पोटैटोज भी है, रेडिश, कैरेट, जिंजर फैमिली आता है, बीटरूट है, टर्मरिक एंड गार्लिक, दोज आर हैविंग सम मेडिसिनल वैल्यूज इन अवर डाइट. कैबेज क्लास में आता है, कॉलीफ्लावर, ब्रोकोली, लेट्यूस, डिपेंडिंग ऑन सीजन. ओनली ये रेनी सीजन, अदरवाइज विंटर एंड समर सीजन इज बेस्ट फॉर दिस कैबेज क्लास. एंड जिनको अगर सोचना है कि ये सब जो जितने हमने पहले देखे 1 to 5, ये लीफी वेजिटेबल्स तो एक डेढ़ या दो महीने में चाहे निकल आते हैं. फ्रूट वेजिटेबल्स जो है उसका एक 4 months एक्टिव लाइफ होता है, उसके बाद हमें नया प्लांटेशन करना है. सिमिलर ये कैबेज एंड कॉलीफ्लावर 2 to 2.5 या तो 3 months का क्रॉप है, उसके बाद हमें वापस दूसरा करना पड़ता है. तो बहुत सारे ऑल आर वर्किंग एंड उतना किचन गार्डन में किसी को टाइम नहीं देना होता है. तो फिर कुछ चीजें ऐसी है कि हम पेरिनियल प्लांट्स बोलते हैं उसको, मल्टी ईयर, और सकते तो हम सालों साल उनका यूज करते रहते हैं. तो उनमें से ड्रम स्टिक है, ट्री आता है उसका अच्छा खासा, लेमन ट्री है जो हमारे किचन गार्डन में रखे, उसके लेमन तो यूज करते हैं विटामिन सी के लिए, लेकिन लेमन के लीव्स भी बहुत अच्छे होते हैं फॉर ग्रीन टीज. करी लीव्स है, करी लीव्स तो कुछ सब्जी वगैरह नहीं बनाते हैं, फिर भी हमारे खाने में हर रोज सुबह शाम के किचन के तड़के में करी लीव्स आ सकते हैं. आईवी गॉर्ड, टोंडली हम बोलते हैं उसको मराठी में, ये भी पेरिनियल प्लांट है, 1, 2, 3, 4 साल तक एक रहता है, इट्स अ क्लाइंबर टाइप. आगे हम चलते हैं कि रिक्वायरमेंट्स फॉर न्यूट्री किचन गार्डन. तो ये सब इम्पोर्टेंस हम जान चुके हैं कि हमारा न्यूट्री गार्डन क्यों होना चाहिए, कौन सी चीजें हम हमारे किचन गार्डन में उगा सकते हैं, हार्वेस्ट कर सकते हैं. तो उसके लिए हमें क्या जरूरत होती है? सबसे पहले हमें जरूरत होती है सीड्स की. फॉर लीफी वेजिटेबल्स जो हम प्लांट करते हैं उसके लिए तो हम वी आर सोइंग सीड्स डायरेक्टली इन अ सॉइल. एंड क्लाइंबर्स के लिए भी जो हमें आज सो करने हैं वो तो क्लाइंबर्स के लिए डायरेक्टली सीड्स आर सोड. देन सैपलिंग्स बनाते हैं, सैपलिंग्स किसके चाहिए? फ्रूट वेजिटेबल जो आता है ब्रोकोली, कैबेज, ये सबके लिए पहले हम सैपलिंग्स बना लेते हैं, उसके बाद वो सैपलिंग्स हम प्लांट करते हैं. तो ये सब चाहिए कि हमारे पास आइदर सैपलिंग्स चाहिए या तो सीड्स चाहिए इसके लिए, सैपलिंग्स बनाने के लिए. एंड
इधर तो सब पूरा सीड्स ही चाहिए लीफी वेजेस एंड क्लाइंबर्स के लिए. नेक्स्ट आता है सॉइल. तो मेरे किचन गार्डन के लेक्चर में मैंने सॉइल के बारे में आपको बताया था कि 40% एलुवियल सॉइल, जो गाड़ाची माटी जिसको हम बोलते हैं, वो चाहिए. 40% गुड क्वालिटी कंपोस्ट होना चाहिए. 10% उसमें जाता है नीम पेन एंड बोन मील एंड ऑल दैट. तो गार्डन सॉइल रिमेन्स सेम फॉर एनी टाइप ऑफ फर्टिलाइजर, नीम पेन एंड फंगीसाइड इज द इसेंशियल पार्ट फॉर वेजीज स्पेशली. एंड उसके साथ आता है थोड़ा फर्टिलाइजर्स. कुछ तो भी सॉइल है लेकिन सॉइल में कुछ तो भी न्यूट्रिशन चाहिए. तो पहले तो हम सॉइल में जो फर्टिलाइजर यूज करते हैं वो न्यूट्रिशन के लिए यूज करते हैं. जिसमें लीफी वेजिटेबल अगर हम उगाते हैं उसमें, तो उसके लिए कुछ एडिशन की जरूरत नहीं होती है. लेकिन जो फ्रूट वेजेस है जैसे कि बैंगन है, टोमेटोज है, इवन कैरेट के लिए, तो उनके अच्छी ग्रोथ के लिए उन्हें थोड़ा फॉस्फेट ज्यादा देना पड़ता है. एंड एट द फ्लावरिंग स्टेज एक बार फ्रूट्स आ जाते हैं, हम निकाल लेते हैं, तो एक कंटिन्यू प्रोसेस रहता है उनका कि वापस उन पे फूल आते हैं, वापस फ्रूट्स आते हैं. लेकिन ऐसे 2-3 बार आने के बाद वो सॉइल में जितना फर्टिलाइजर्स वगैरह डाला है वो खत्म हो जाता है और वो प्लांट के लिए थोड़ा ज्यादा फर्टिलाइजर्स की जरूरत होती है. तो फिर हमें शुरू से ही ये देखना है कि न्यूट्री गार्डन शुरू करना है तो हमारे पास फर्टिलाइजर्स क्या है. कोर्स ये सब हम ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर्स के बारे में बात कर रहे हैं. तो जीवामृत और वेस्ट डिकम्पोजर, ये बायो कल्चर्स है, ये सब जीवामृत के बारे में आपको पता होगा. ये गोबर, गाय का गोबर एंड काउ यूरिन एंड देन सम फ्लोर, ग्राउंड फ्लोर इज यूज इन प्रेजेंस ऑफ गुड़. ये हम बायो फर्टिलाइजर बनाते हैं. बायो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स भी हम घर पे भी बना सकते हैं, हम मार्केट में से ला सकते हैं. द सोर्स शुड बी बायो. माइक्रो न्यूट्रिएंट्स तो बहुत सारे मिलते हैं. आयरन है, ये कॉपर है हमारे पास, आयरन, कॉपर एंड मैंगनीज एंड Mn एंड कोबाल्ट. तो उन सब के केमिकली सॉल्ट लेके वेरी इजीली सोल्यूबल, देयर फॉस्फेट्स एंड क्लोराइड्स अपन लेते हैं तो मार्केट में बहुत इजीली अवेलेबल है माइक्रो न्यूट्रिएंट्स. थोड़ा बायो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होना चाहिए, जैविक होना चाहिए, उसका हमें ध्यान रखना है. हम घर पे बना सकते हैं या तो मार्केट में से ला सकते हैं. फ्रूट पिल वेरी गुड फर्टिलाइजर एंड वो थोड़ा जो पेस्ट आते हैं हमारे क्रॉप पे उसके लिए भी बहुत अच्छा है. फ्रूट पिल के बारे में जैसे ही कर चुके हैं, इट इज वेरी इसेंशियल वाइल्ड गार्डनिंग. तो फ्रूट पिल घर में तैयार करके रखना है. देन बेसिक सोर्सेस ऑफ ये नाइट्रोजन एंड पीके, दे आर द बेसिक एलिमेंट्स ऑफ प्लांट. जस्ट लाइक हमारे लिए हवा, अन्न, वस्त्र, निवारण हम बोलते हैं, हवा, पानी और कपड़ों की जरूरत है, उतना बेसिक है प्लांट्स के लिए है कि एनपीके आर द बेसिक नीड्स. एंड उसके अलावा फिर उनको भी कुछ माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की जरूरत होती है, तो वो हमें कंप्लीट करना है. तो बेसिक सोर्सेस नाइट्रोजन ये ग्रीन हार्वेस्ट में मिलता है. नीम पेन, लीफ मोल्ड, ये सब हमारे लिए नाइट्रोजन दे देते हैं प्लांट्स के लिए. फॉस्फरस के लिए बोन मील है, वुड ऐश है. एंड पोटेशियम तो हमारे कंपोस्ट में आ जाए सारा. तो होम कंपोस्ट इज बेस्ट फॉर ऑल, फॉर एनपीके एंड फॉर माइक्रो न्यूट्रिएंट्स ऑल्सो. इफ यू हैव गुड क्वालिटी होम कंपोस्ट विथ यू, ट्री गार्डन इज वेरी इजी फॉर यू. तो होम कंपोस्ट, मैं होम कंपोस्ट पे ज्यादा बात नहीं करूंगी. मंजूषा मैम आपको बहुत पढ़ा चुके हैं कंपोस्टिंग के बारे में और होम कंपोस्ट भी हो गया है. लेकिन इट इज द बिगिनिंग ऑफ बेस्ट न्यूट्री गार्डनिंग. सो I'm just repeating this here. It is the beginning of best nutri gardening home compost. You can get a very good quality organic fertilizer from so-called waste garbage, which is generated in our own kitchen. So by doing home composting, we are starting a nutri garden. And second thing, we are helping to the environment by reducing our own garbage burden on other सोसाइटी और कॉर्पोरेशन पीपल. सो वेयर कैन वी ग्रो वेजिटेबल्स इन अवर इज देयर, वेयर कैन यू ग्रो इन अवर ओन किचन गार्डन. बट क्वेश्चन अराइज हियर,
किन के लिए जमीन पे, किसी की गार्डन है, किसी के लिए टेरेस है, किसी के लिए खाली बालकनी है, कहाँ पे करना है। जमीन पे भी अगर करना है तो कुछ डिस्ट्रक्टिंग फैक्टर्स होते हैं, जैसे कि मराठी में घूस बोलते हैं, माइस आई थिंक, तो उनसे अगर छुटकारा पाना है तो जमीन के ऊपर थोड़ा कंटेनर्स वगैरह थोड़े हाइट पे लगा दो, उससे हम सब ये किचन गार्डनिंग कर सकते हैं, न्यूट्री गार्डनिंग कर सकते हैं। तो इन अ सॉइल बे, सॉइल बे कैन बी ऑन ग्राउंड इन अ कंटेनर ऑन अ टेरेस, एनी प्लेस यू कैन मेक इट दैट बे कैन बे ऑन ग्राउंड एंड के टेरेस पे अगर बनाना है तो वो ठीक है कि उसके नीचे कुछ नारियल का डाल दो, ग्रीट डाल दो, हम ब्रिक्स के टुकड़े वगैरह, फिर सैंड, और उसके बाद मिट्टी बिछाओ उस पे, और एनी फ्लैट कंटेनर, प्लास्टिक कैंस और एम्प्टी प्लास्टिक बैग्स, दे कैन ऑल्सो यूज टू ग्रो यूर वेजेस। थर्मोकोल बॉक्सेस आर वेरी यूजफुल, एक्चुअली थर्मोकोल बॉक्सेस वंस वो कुछ पैकिंग का हम सामान लेके आते हैं घर में तो वो फेंक दे तो बायोडिग्रेडेबल नहीं है, वो कहाँ भी यहाँ वहां पड़ा रहता है, तो उससे अच्छा है कि लाओ उठाकर जहां भी है। और घर में हम उसको प्लांटेशन के लिए, मैं तो मेरे पास 10 साल से ज्यादा मैं यूज करती हूँ, उनको खाली उठाना है तो बस थोड़ा संभाल के उठाना पड़ता है, बाकी उसका वेयर एंड टेयर कुछ नहीं है, सो दे कैन बी यूज इन अ वेरी नाइस मैनर इन आवर गार्डन। सीड्स बिफोर सोइंग, हमें जो भी सीड्स सो करने हैं तो एक 6 to 8 hours अगर सोक कर लेते हैं तो उनका जर्मिनेशन अच्छा होता है। देन कंटेनर की अगर हम बात करते हैं तो ये जस्ट रेफरेंस के लिए दे रही हूँ कि अगर मेरे पास एक 2 feet हाइट का कुछ बॉक्स है, इट्स 2 feet हाइट एंड मैं उसको पूरा मिट्टी में भर के उसमें अगर स्पिनेच उगा रही हूँ उतना 2 feet हाइट का, तो लीफी वेजिटेबल्स के लिए बहुत कम हाइट की जरूरत होती है। मिट्टी की हाइट के बारे में बोल रही हूँ मैं, कंटेनर हाइट नहीं, मिट्टी की हाइट ते है कुछ भी लीफी वेजिटेबल, तो उसके रूट्स अगर देखे तो 3-4 inches मैक्सिमम, उससे ज्यादा नहीं होते, तो उतने नीचे उसको मिट्टी की जरूरत है। एंड दैट्स व्हाई आई सेड कि 6 to 8 inches हाइट ऑफ सॉइल लेयर इज सफिशियंट फॉर leafy vegetables, but for fruit vegetables they are shrubs if you know, and उनके लिए थोड़ी ज्यादा जरूरत है 1.5 to 2 feet height, तो थोड़े बड़े कंटेनर चाहिए, या तो हम ग्राउंड पे ही अगर कर रहे हैं ग्राउंड में भी तो हमें नीचे उनके लिए खुदाई करना पड़ता है, या तो फिर soil layer उतना है नीचे वो confirm करना पड़ता है। क्लाइंबर्स के लिए सबसे ज्यादा मिट्टी की जरूरत होती है, क्योंकि क्लाइंबर्स जो है वो जितना ऊपर बढ़ते हैं, सरफेस एरिया उनको देखा कितना वो जमीन पे छा जाते हैं के नीचे जरूरत होती है, तो सबसे ज्यादा मिट्टी की जरूरत रहती है क्लाइंबर्स के लिए। बहुत बार होता है कि हम कुछ तो भी हमारे गार्डन में लगा देते हैं बीटर का, थोड़े आ जाते हैं ग्रुप पे मैसेज कि पहले 2-4 बहुत अच्छे है बाद में आ ही नहीं रहे, या तो थोड़े छोटे होते हैं बाद में वो पीले पड़ जाते हैं। तो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज है क्लाइंबर्स के लिए कि जहां पे हम क्लाइंबर्स लगाते हैं वहां मिट्टी कितनी है, उसमें फर्टिलाइजर्स कितने डाले हैं, वो ध्यान रखना पड़ता है। इसीलिए 2 to 2.5 feet का कंटेनर चाहिए जिसका सरफेस एरिया सॉइल का ज्यादा होना चाहिए। ये डायरेक्टली हम कैसे कैसे क्या उगा सकते हैं, एंड ये एक्चुअली मैं जो आपको पूरा दिखाने जा रही हूँ ऐसा नहीं है कि हम क्या उगा सकते हैं, ये मैं दिखा रही हूँ कि मैं क्या उगाती हूँ। ऑफकोर्स ऐसा नहीं है कि आप यही उगाना चाहिए, इससे भी अच्छा आपका गार्डन हो सकता है, लेकिन जो किया है वो मैं आपको दिखा सकती हूँ कि मस्टर्ड सीड्स हमारे घर में हर एक के घर में रहता है और उसका लीफी वेजिटेबल बहुत अच्छा है जो मार्केट में नहीं मिलता है उतना। मस्टर्ड्स के पूरे एडवांटेजेस अगर आप पढ़ लो तो बहुत अच्छे है, आयरन रिच तो है ही, बट इट इज वेरी गुड इन ओमेगा 3 फैटी एसिड एंड वेरी गुड सब्जी फॉर हार्ट डिसीज। जब भी हम किसी पंजाबी रेस्टोरेंट में जाते हैं तो बहुत फेवरेट होता है कि सरसों का साग और मक्के की रोटी, तो बनाइए सरसों का साग घर में ही बना सकते हैं। और सबसे आसान है ये जस्ट विद इन 25 days ये हो जाता है मस्टर्ड सीड का जो लीफी वेजिटेबल है, जस्ट
डेस्क हम उसको निकाल के खा सकते हैं, खाने में ला सकते हैं, वेरी टेस्टी एंड न्यूट्रिशियस वेजी. ओके नेक्स्ट गोज टू ये स्पिनेच है, वो लिस्ट में सबसे पहले लिया था मैंने, वेरी रिच इन आयरन एंड उसमें ब्रैकेट में मैंने एक वर्ड डाला था फ्रेश, इट शुड बी फ्रेश इनफ. मार्केट में हमें मिलता है वो हमेशा कल का परसों का निकाला हुआ, कहाँ कहाँ से ट्रेवल करके आता है और हम लेके आते हैं. इससे बेहतर है कि इसके लिए कुछ भी जरूरी नहीं है, वो जो गार्डन स्टाइल लिया स्पिनेच का सीड सो कर दिया तो बहुत अच्छा आ जाता है स्पिनेच. और जब भी चाहे मन में आए तो विद इन टू मिनट्स वो गार्डन टू प्लेट में आ सकता है, सैलड वगैरह तो उसका पकाने की भी जरूरत नहीं. इसलिए टू मिनट्स मैगी जैसे हम बोलते हैं, सिमिलर वे फ्रॉम अवर न्यूट्री गार्डन, टू मिनट्स स्पिनेच हमारे प्लेट में आ सकता है और वो आना चाहिए, उसकी जरूरत है ज्यादा. ये प्लास्टिक ट्रे लिया है मैंने, वो प्लास्टिक ट्रे बनाया है लास्ट शायद टेरेस गार्डन के टाइम भी मैंने आपको दिखाया था, बहुत कंटेनर्स. अगर हम वर्टिकली कट करते हैं तो उसमें से दो हाफ बन जाते हैं, वो जो हमारे लिए वो वेजिटेबल का बे बन सकता है, बहुत अच्छा. और नॉट ओनली स्पिनच, इन सब्जी आ जाती है. ओके ये नाउ ओनियन लीव्स है, बहुत अच्छे रहते हैं ये भी डाइट में, फाइबरस है उसके लिए, आयन तो है ही, सब ग्रीन है तो आयन है एंड अदर मेडिसिनल वैल्यूज भी है उसकी बहुत सारी. तो लार्ज पॉलिथिन बैग्स कैन बी यूज्ड, तो ये भी हम फेंकते हैं ऐसे जब बड़ी बड़ी बैग्स घर में आ जाती है, तो वी कैन रीयूज दैट. दिस इज एंटायर टेरेस गार्डन ऑफ आई मीन दोस ट्रे कट करके मैंने जो बनाया है. यहाँ पे लास्ट में अगर देखे तो थर्माकोल बॉक्सेस भी आपको नजर आ रहे हैं और सब प्रकार की सब्जियां इधर उगाई ईयर, एक्सेप्ट थोड़ा समर सीजन में प्रॉब्लम आ जाता है टेरेस पे है तो. लेकिन आपके पास अगर कुछ शेड है या तो आप जमीन पे कर रहा है बालकनी में भी जहाँ कम धूप आती है. लीफी वेजिटेबल्स के लिए एक बात ध्यान में रखना है कि इसके पूरे सनलाइट की जरूरत नहीं है, जस्ट 2 hours सनलाइट दिन में किसी भी कोने में आ जाता है तो वहां पे ये सब लीफी वेजिटेबल बहुत अच्छी आ जाती है. तो कोई कंप्लेन नहीं कर सकता है कि हमारे यहाँ धूप ही नहीं है. धूप की बहुत ज्यादा जरूरत रहती है वो फ्लावरिंग प्लांट्स के लिए एंड फ्रूट वेजिटेबल जो हम बैंगन टोमेटो उनके लिए. अगर ज्यादा धूप नहीं भी है आपके पास तो लीफी वेजिटेबल के लिए कोई दिक्कत नहीं है, वो आराम क्लास भी आता है कम धूप में. ये है क्लाइंबर्स के बारे में मैंने दिखाया है, तो क्लाइंबर्स के लिए बड़ा कंटेनर होना चाहिए तो ये ले लिया है कंटेनर, 20 लीटर का बकेट है. और ये लोग बहुत, ये मेरा नहीं है लेकिन ये मेरी फ्रेंड है कैरेकट्टी मैडम, शी इज फ्रॉम शिवाजी यूनिवर्सिटी इंग्लिश डिपार्टमेंट की हेड है और उसके हस्बैंड है डॉक्टर दिलीप माणी, वो दोनों की ही किचन गार्डन है. और ये बकेट्स प्लास्टिक बकेट जो 20 लीटर्स की बकेट वो यूज कर रहे हैं क्लाइंबर्स के लिए चाहिए. और क्लाइंबर्स के लिए एक बहुत जरूरी चीज है कि उनको सपोर्ट की जरूरत होती है जब बढ़ते हैं तो जब हर जगह पे हमें सपोर्ट बांधने के लिए जगह मिले ऐसा नहीं हो सकता है. फिर इधर ये तो टेरेस पे है, कहाँ पे भी सपोर्ट बांधने के लिए जगह नहीं है तो ये खुद हर एक बकेट में एक स्टिक लगा दी है मोर देन 6 फीट हाइट की और ये को बांध के इधर रोप बांध के वो सपोर्ट सिस्टम बनाया है. यहाँ पे आप देख सकते हैं ये शुरू में का और उसके 2 महीने के बाद ये बीटल गार्ड के ये कितना बढ़ गया है और कहाँ से कहा ऑन द सेम सिस्टम. ये इधर का जो है ये फोटो में आपको दिख रहा है ठीक है. और इधर तो डबल धमाका है कि उन्होंने फ्लावर भी लगाया है उसी बकेट में और ये बीटल गार्ड भी. तो पहले इसका सीड लगा दिया है ये स्क्वेयर फीट गार्डन में. मंजूषा मैम ने बहुत आपको समझाया था कि एक ही जगह में एक प्लांट के बाद दूसरा कैसे लगा सकते हैं, तो इधर ज्यादा नहीं लगा है लेकिन 2 तो इजीली आ सकते हैं. अभी ये फ्लावर तो उनका आ गया है उसके इसके ये फोटोग्राफ के नेक्स्ट 10 डेज में वो फ्लावर निकाल लिए थे. और उसके बाद ये करेला रहा है, इसमें तो इतना बढ़ गया है बहुत सारे, बहुत अच्छा आया है ये जो कि यील्ड था उनका. तो दिस इज बस उसके लिए सपोर्ट हम अपने गार्डन में कैसा बना सकते हैं, कंटेनर्स हम कैसे यूज करते हैं. ग्राउंड पे है तो बात ये हो रहा है, ग्राउंड पे हम बहुत अच्छा तरीके से क्लाइंबर्स लगा सकते हैं. इसके अलावा और भी कुछ सपोर्ट सिस्टम मिलते हैं क्लाइंबर्स के लिए ये गार्ड, जैसे कि जो हम पॉट में ही रख सकते हैं और इस पे ये सब आ जाता है. बीन्स क्लास के जो क्लाइंबर्स है वो ये सपोर्ट पे बहुत ज्यादा अच्छे आते हैं.
ये भी कुछ अलग सपोर्ट सिस्टम है जो दीवार पे खड़ी की जा सकती है, उसपे भी क्लाइंबर्स इजीली चढ़ जाते हैं। ये है पोर्टेबल सपोर्ट सिस्टम, पीवीसी पाइप की बनाई गई है। ये मेरी फ्रेंड है वर्षा कारखाने से, उसने बनाई है और ये पोर्टेबल है कि जहाँ पे मुझे अभी रख देनी है, जहाँ पे मैं क्लाइंबर्स मैं ये लगा के रख देती हूँ, यहाँ यहाँ सब जगह पे हम क्लाइंबर छोड़ सकते हैं। और इस पे अगर वो रस्सी से पूरा करके पूरा उनके लिए सपोर्ट सिस्टम बना दे के नीचे हम आराम से घूम सकते हैं। कुछ हार्वेस्टिंग करना है, कुछ आ जाता है उस पे तो देखना है वगैरह, तो ये भी पोर्टेबल इजी करके रख सकते हैं। ये है फ्रूट वेजिटेबल, सिंपल पॉलिथीन बैग मैंने यूज की है और बहुत अच्छा यील्ड दे देते हैं ये प्लांट्स जो होते हैं। इतने एक फीट का हाइट है, उसमें ज्यादा जरूरत नहीं है, एक तीन चार भी हमारे घर में है तो ऑल अराउंड हमें हफ्ते में दो तीन बार तो इसकी सब्जी बन जाती है घर में। ये बेल पेपर के बारे में बताया, उसका क्या मायने रखता है हमारे डाइट में, तो बहुत बार हम सोचते हैं कि ये सिर्फ ग्रीन हाउस में ही बढ़ता है और ये लाना है तो हमें सुपरमार्केट में ही जाना है, कोई जरूरत नहीं पे या ग्राउंड पे। बालकनी में भी कैप्सिकम ये बहुत अच्छी तरह आते हैं, एक दो चार प्लांट लगा दिए हो जाता है। ग्रीन कैप्सिकम है, वो भी प्लास्टिक बैग में है, बहुत अच्छा खासा यील्ड आता है। अभी इसका शेप देखो, मार्केट में हम जाते हैं ना तो पूरा हमें एक जैसा चाहिए, बड़ा वाला चाहिए। ये इसका कारण है कि इसमें कुछ भी जिब्रेलिक या मैं यूज नहीं कर रही हूँ कि इसका साइज मुझे बहुत बढ़ाना है, बहुत ज्यादा मुझे यील्ड चाहिए, कुछ केमिकल फर्टिलाइजर्स मैं इस पे नहीं यूज कर रही हूँ। तो थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा आ जाता है अपना, जरूरी नहीं है, लेकिन वो बहुत टेस्टी एंड हेल्दी, दैट इज मोर इम्पोर्टेंट, और वो हमारे लिए नामुमकिन नहीं है। ये पीछे हम अब टोमेटो देख रहे हैं, इधर आगे बैंगन। सपोर्ट सिस्टम तो टोमेटो के लिए भी लगती है और यहाँ पे हम इतनी जो क्रिएट करते हैं वो काफी होती है। ये ग्रीन चिली है, वो तो इसको मैंने चार्ट में नहीं रखा है, फिर भी उसके न्यूट्रिएंट्स क्या है हमें जानना जरूरी नहीं है, लेकिन वो टेस्ट के लिए तो ये चिली के बिना हमारा किचन चलता ही नहीं है, तो वो भी अगर ऑर्गेनिक है, हमारी खुद की है, तो गार्डन फ्रेश हमारे लिए। ये टोमेटो है, डॉक्टर माली की गार्डन है, बहुत अच्छा यील्ड है। थोड़ा इंस्टेड ऑफ पहले इसमें मैंने प्लास्टिक बैग लगा यूज किए हैं, इधर आप देख सकते हैं, तो इधर जितना मुझे यील्ड मिल रहा है टोमेटो का, ये मिट्टी पे डिपेंड करता है। ये तो मिनिमम रिक्वायरमेंट है कि 1 to 1.5 feet हाइट मुझे चाहिए एक फ्रूट प्लांट के लिए, तो वो आ जाते हैं उसमें, नहीं ऐसे नहीं। लेकिन अगर आप इसमें इससे थोड़ा ज्यादा यूज कर रहे हैं अच्छा वाला, यील्ड भी उतना बढ़ता है। और एक चार टोमेटो को प्लांट अगर हर एक फैमिली में है तो बहुत अच्छी बात है। सिर्फ एक ध्यान रखना है कि 2 दिन के बाद दूसरे लगाओ, उसके 15 दिन के बाद दूसरे 2 लगाओ। तो अभी ये एक साथ हार्वेस्टिंग के लिए आ गए हैं तो इतना तो हम खा नहीं सकते, तो फ्रेश प्लांटेशन में थोड़ा गैप रखो, लेकिन एक प्लांट मत करो एट ए टाइम, कम से कम 2 तो होना चाहिए। उनके जब फ्लावर्स आते हैं तो पॉलिनेशन के लिए स्कोप होना चाहिए, इसीलिए कम से कम 2, उसके 15 दिन बाद 2, उसके 15 दिन बाद 2, ऐसे लगा दिए ना तो ये हार्वेस्टिंग टाइम भी बदल जाता है और हमें हर रोज फ्रेश मिल जाता है। टोमेटोज का इम्पोर्टेंस हार्ट के लिए बहुत डिसीज है, बहुत अच्छा है, बहुत ओवरऑल हेल्थ के लिए टोमेटोज आर वेरी इसेंशियल, विटामिन सी भी है उनमें। कैबेज क्लास में है तो उनका ख्याल रखना है, ये कैबेज क्लास कभी भी रेनी सीजन में नहीं उगाना है क्योंकि उनके लीव्स बड़े डेलिकेट होते हैं, ज्यादा पानी उस पर गिरता है तो वो सड़ जाते हैं, लेट्यूस भी उसमें आ जाता है, तो ये विंटर सीजन में उनको प्लांट करना है। उसके लिए सीड्स जो है उनके, वो अगस्त सेप्टेम्बर में उनके सीड डालने हैं, फिर 6 to 8 weeks में उसके सैपलिंग्स आ जाते हैं कि जो हम दूसरी जगह लगा सकते हैं। तो सैपलिंग्स हमारे लिए अक्टूबर नवंबर में है तो फिर हम ये प्लांट कर सकते हैं। प्लांटेशन इन सॉइल बे और एनी कंटेनर, इधर ध्यान रखना है कि बहुत डेलिकेट है, रेनी सीजन में नहीं लगा उगाते हैं क्योंकि ऊपर से उसमें पानी गिरता है तो सड़ जाते हैं।
फिर अगर हम विंटर सीजन में उनको उगाए, उनको प्लांट किए, और फिर अगर हम शॉवर से या स्प्रिंकलर से उसको पानी डाल रहे हैं, तो हमें सेम इफेक्ट मिलेगा जो कि रेनी सीजन में मिलना चाहिए। तो इसीलिए ये कैबेज क्लास में कभी भी स्प्रिंकलर या शॉवर से पानी नहीं डालना है, वो पानी हमें पाइप से डालना है, वो भी जहां पे हम प्लांट उगाते हैं तो उसके स्टेम के रूट्स के पास पानी डालना है। रूट्स के बाजू में भी डाल सकते हैं, लेकिन वो पत्ते पे पानी नहीं गिराना है, वो ध्यान रखना है। और दूसरा एक केयर उनके लिए लेना है कि जब भी हम उसके सैपलिंग्स लगाते हैं शुरू में जो छोटे, तो पहले एक दो तीन हफ्ते उसके नीचे के पत्ते काटते रहो, स्टार्टिंग फ्रॉम सॉइल, नीचे वाले जो पत्ते वो काटते रहना, ताकि वो प्लांट का थोड़ा हाइट बढ़ जाता है। और उसके बाद उसका जो गड्ढा आने वाला होता है, शुरू में तो लीफ ही होता है सब, लेकिन ब्रोकोली कॉलीफ्लावर का या कैबेज का भी जो गड्ढा हमें मिलता है वो उसके बाद में आता है, तो वो थोड़ा सॉइल से उसका हाइट बढ़ जाता है। तो हमें जहाँ रूट के आजू बाजू पाइप से पानी देना है वो भी आसान हो जाता है, और वो गड्ढा जो भी बाद में आता है वो सॉइल को टच नहीं करता है, गीली सॉइल को, इसीलिए वो अच्छा ग्रो होता है, वो सड़ता नहीं है। ये कैबेज क्लास के लिए ये दो तीन चीजें बहुत जरूरी है। ये है कैबेज का जो कहाँ पे हम उगाते हैं, ये तो इधर एक प्लास्टिक बैग में है, ये प्लास्टिक ट्रे में लगाया है, और ये तो बे बनाया है इसके लिए, ये बनाया है हमारी दोस्त जयश्री कजारिया मैम, जो आपको सक्यूलेंट पढ़ा चुकी हैं, तो वो सक्यूलेंट के अलावा किचन गार्डन पे बहुत अच्छा करती है। ये पीवीसी पाइप करके उसने अपने टेरेस पे ये बे बना दिया है, और उसमें सॉइल बहुत कम है, एक पीवीसी पाइप की हाइट जितनी है ना उतना इधर मिट्टी डाला है, बहुत अच्छा कैबेज आ जाता है, कैबेज फ्लावर सब, और वो अच्छा क्रॉप उसको मिलता है। ठीक है, तो कहाँ उगा सकते, क्या उगा सकते देखा रहे हो कहाँ पे, तो बहुत सारे हमारे पास कुछ भी अल्टरनेटिव है कि जहाँ हम ये लगा सकते हैं, उगा सकते हैं, खा सकते हैं। ये है रेड कैबेज, इधर थर्माकोल बॉक्स यूज किया वो दिखता है, टॉप व्यू है। अभी लास्ट 15 डेज पहले थोड़ा थंडर स्टॉर्म हुआ इधर, तो ये पत्ते थोड़े कट गए, फिर भी बच गया है मेरा। अभी ये प्लास्टिक बैग में है, छोटी 1 फीट हाइट की बैग, इधर दिखती भी नहीं, आ गया है रेड कैबेज। ठीक है, ट्यूबर वेजिटेबल्स के बारे में हमें ध्यान रखना है, वो भी रेनी सीजन में कभी नहीं आते, क्योंकि से वो ट्यूबर जमीन के नीचे जो रहते हैं वो नहीं आ पाते, सड़ जाते हैं। तो रेनी सीजन के बाद, ये विंटर और समर का ये रहता है, तो क्या उसमें से रेडिश, कैरेट, शुगर बीट, ये तो हम सीड्स सो करते हैं आफ्टर रेनी सेप्टेम्बर अक्टूबर, सेप्टेम्बर अक्टूबर, और ये स्वीट पोटैटो या पोटैटो है, जिंजर, टर्मिनिक, ये भी ट्यूबर्स ही है, वो तो वेजिटेटिव प्रोपेगेशन होता है, इसका एक छोटा सा पोटैटो पे भी रहता है ना, जो निकाल के हम डालते हैं मिट्टी में तो आ जाता है, सेम कुछ जिंजर एंड टर्मरिक आल्सो। सो उसके लिए गुड ड्रेनेज सॉइल, पानी ठहरना नहीं चाहिए उस सॉइल में, ड्रेनेज बहुत अच्छा होना चाहिए। तो जो गार्डन सॉइल का प्रपोर्शन हमने देखा था उसमें अगर ये ट्यूब है तो थोड़ा सा सैंड मिक्स करो, या तो फिर थोड़ा सा ये ईट का छोटे छोटे टुकड़े ऐसा कुछ मिक्स करो कि पानी जल्दी से ड्रेनेज होल अच्छे होने चाहिए, वो क्लोज नहीं होने चाहिए, और सॉइल में पानी रिटेन नहीं होना चाहिए, वो ध्यान रखना है, तो फिर अच्छे आ जाते हैं। एंड सॉइल ऐसे कॉम्पैक्ट नहीं होनी चाहिए, कॉम्पैक्ट नहीं होनी चाहिए, ज्यादा कॉम्पैक्ट है तो इनको बढ़ने के लिए, जमीन के नीचे बढ़ना है सब, तो उनके लिए थोड़ी में बोलते हैं भूसभूषित माटी पाइजे, तो वो ध्यान रखना है। फंगिसाइड्स आर मस्ट, क्योंकि जमीन के नीचे अगर फंगस है तो फिर ये सब खराब होते, इसके लिए हम सॉइल में ही फंगिसाइड्स ऐड करते हैं, लेकिन फिर भी अगर सॉइल में फंगिसाइड ऐड कर रहे हैं और हमें कुछ पता चलता है कि अरे कुछ प्रॉब्लम है, तो फिर पानी में थोड़ा और फंगिसाइड्स मिक्स करके उनको, एंड जमीन के नीचे बढ़ते हैं तो उनके फॉस्फेट की जरूरत बहुत ज्यादा है, स्टेम बहुत सारा, ये तो स्टेम का मॉडिफिकेशन है जो भी है, और ये रूट्स है जो ज्यादा बढ़ते हैं, तो जो उनके बढ़ने के लिए, उनको वॉल्यूम बढ़ने के लिए
उनको फॉस्फेट कंटेनिंग फर्टिलाइजर्स की ज्यादा जरूरत होती है, जो हमें बोन मील से मिलते हैं या वुड एश में से भी मिलते हैं या हमारे कंपोस्ट में तो होते ही है, सब फ्रूट पिल्स हम अगर यूज करते हैं उसमें तो ये उसमें से ही है। कैलेडियम जो खाने की वैरायटी है, अड़ू बोलते हैं उसको। मैंने पहले बोला था कि इनके लिए बहुत ज्यादा सॉइल की जरूरत होती है। ये है रूट जो है जिंजर वगैरह टर्मरिक ऐसे है, लेकिन उसका यूज हम ऊपर का ज्यादा करते हैं लीव्स, तो ये थोड़ा सा 6 इंच 7 इंच का जो हाइट है इसके लिए काफी है। और एक हम हमेशा सोचते हैं कि मार्केट में से ज्यादा लोग ये परचेस नहीं करते अनलेस कुछ रिचुअल्स में इसका जरूरी होता है, तब भी अननेसेसरीली परचेस करना पड़ता है तो लाते हैं, क्योंकि पता नहीं है कहाँ के पानी पे ग्रो हो रहा है। यूजुअली सीवेज वाटर जो रहता है उनपे बहुत अच्छे आते हैं और बहुत जगह हम देखते हैं, तो फिर मन नहीं करता है कि ये मार्केट में से उठा लाओ। तो ऐसे जरूरी नहीं है कि उसको डर्टी वाटर ही, हमारे घर के लिए हम इतने से ट्रे में अच्छी तरह ये लीव्स ले सकते हैं और हम उसका हमारे डाइट में समावेश कर सकते हैं। ये है स्वीट पोटैटो, 4 different varieties है। मैंने थर्मोकोल बॉक्सेस इधर यूज कर लिए हैं, डेढ़ फुट हाइट है इसकी, 1.5 फीट की, और उसमें अच्छा आ जाता है ये। और ये काफी यूज होता है इसके लीव्स के लिए, क्योंकि स्वीट पोटैटो जो है ये तो 5 महीने में एक बार 4.5 या 5 months का क्रॉप है, वो जो निकलता है तो भी उनको खाना है। पोटैटो से ज्यादा ये स्वीट पोटैटो रिच है माइक्रोन्यूट्रिएंट्स में, और उससे भी ज्यादा इसके लीव्स है, उनको हीमोग्लोबिन तो है और कलर वेरिएशन आप देख रहे हैं तो कलर पिगमेंट्स भी है जिसमें, इसमें जो हम टोमेटो के बारे में बात कर रहे थे, मेलॉन्स के कलर्स है। मेडिसिनल वैल्यूज इसका अगर सर्च करो तो बहुत सारा है। ये ब्लड शुगर रेगुलेटरी है, रेगुलेटरी एक्टिविटीज है इनमें, एंड एंटी इंफ्लेमेटरी होने के कारण ये स्वीट पोटैटोज लीव्स रूमेटिज्म में ज्यादा खाए जाते हैं, खाने चाहिए। बहुत अलग अलग वैरायटी उसकी में है, तो पता नहीं इसका कुछ ज्यादा एडवांटेज होगा इससे, इसमें से इधर कुछ अलग है, इधर उसमें और भी कुछ अलग है, तो सब मिला के मैं तो मिक्स करके यूज करती हूँ हमेशा। पेरिनियल वेजिटेबल्स के बारे में बताया था कि जिनको वो सब पहले वाला नहीं करना है तो एटलीस्ट ये 2-4 पेड़ लगा दो भाई, साल भर कुछ ना कुछ मिलता रहेगा। ड्रमस्टिक है, उसमें से ड्रमस्टिक का प्लांट जिनका ग्राउंड पे गार्डन है वो बहुत बार हम देखते हैं कि एक पेड़ लगा दिया है वो ऊंचा होते जा रहा है, जा रहा है, घर से भी ऊपर जाता है, फिर ऊपर के हम उसके स्टिक्स निकाल ही नहीं पाते है, तो वैसे ही रह जाते हैं। तो ये बहुत अच्छा प्लांट है, 3 फीट हाइट पे वो कट करो पहला, जब भी हम सैपलिंग लगाते हैं 6 महीने में 3 फुट हो जाता है, पहला कट इधर लगा दो, उसके पास उसको बहुत ब्रांचिंग हो जाता है उधर, तो वो ब्रांचिंग भी 2 फुट 2 फुट पे कट करते रहो। एंड इसका हाइट लिमिटेड रखो ताकि हम जमीन पे खड़े रह के वो ड्रमस्टिक निकाल सकते हैं, और हर बार जब हम इसका कटिंग करते हैं तो वो ब्रांचेस फेंको मत, उसको जितने भी पत्ते हैं हरे छोटे छोटे हैं खाने में लाओ, कैल्शियम रिच है उसके लिए। आजकल तो उसका ड्राई पाउडर का इंडस्ट्रीज भी बन गया है और मिलता है, तो हम जो कटिंग करते हैं उस वक्त वो ड्राई लीव्स घर में लाके वो हम खाने में यूज कर सकते हैं। जिनके पास बहुत छोटी जगह है, ये पेड़ ज्यादा बड़ा नहीं होता है तो उसको स्टिक्स नहीं आते, लेकिन थोड़ा छोटा एक 3 फीट हाइट का कुछ कंटेनर हमें मिलता है उसमें लगा दिया तो उसका पत्ता तो हमारे बहुत काम आ सकता है, उसमें स्टिक्स भले ही कम आए लेगुमेंट्स उसके। उसके बेनिफिट्स आपको पता है, रिच इन कैल्शियम है, आयरन है और बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स है उसमें। करी लीव्स भी सेम है, इम्यूनिटी बूस्टर्स है करी लीव्स भी, वो भी कैल्शियम रिच है, आयरन भी है, तो उनका भी अच्छी तरह उसका बूस्ट मेंटेन करना है, टाइमली कटिंग करना है करी लीव्स को। लेमन ट्री बताया, खाने पे नींबू मिल सकते हैं और उसके लीव्स भी हम ग्रीन टी के लिए यूज कर सकते हैं। यह है करी लीव्स का कि छोटे पॉट में है, 2 फीट का है शायद, लेकिन वो कटिंग करते करते हमने ऐसे बुश जैसा उसको बहुत अच्छा मेंटेन किया है। जब भी घर में करी पत्ता लाना है हमें हर रोज के लिए तो ऐसे सिंगल ये कट नहीं करना है, कभी भी उसका थोड़ा एक ब्रांच कट करना है 1 फीट का, तो ये ब्रांच कट करके फिर घर में 5-6 दिन हम आराम से यूज कर सकते हैं, और इधर उसका मल्टीपल ब्रांचेस आ जाता है तो ये छोटा भी रहता है और हमेशा भरा हुआ रहता है,
ये सब छोटी छोटी बातों का बस यूज करते वक्त हम ध्यान रखना चाहिए. इधर आपको ये लेमन ग्रास भी दिख रहा है, इसके मेडिसिनल वैल्यूज बहुत सारे है. डाइजेशन प्रॉब्लम के स्टमक अपसेट रेमेडी बहुत बताया जाता है, यूज कर सकते हैं हम. मेंटेनेंस, ये सब न्यूट्री गार्डन में हम क्या क्या उगा सकते हैं छोटा मोटा मैंने बहुत दिखा दिया. इसके अलावा बहुत सारा है, हम एक घंटे में ये दो घंटे के टाइमिंग में नहीं दिखा पाते हैं, लेकिन जो भी हमने हमारे पास जितनी जगह है जितना हम कर सकते हैं उतना हमें करते रहना चाहिए. नेक्स्ट आता है इसका मेंटेनेंस कैसे करना है. तो मेंटेनेंस बहुत इसेंशियल है क्योंकि हमें ऑर्गेनिक रखना है, और ऑर्गेनिक अगर मेंटेनेंस रखना है कुछ भी पेस्ट आते हैं उसका ख्याल रखना है, तो ऑर्गेनिक यूज करने में थोड़ा प्रिवेंटिव मेजर ज्यादा आ जाता है. फर्स्ट स्टेप रिएक्शन चाहिए. कुछ भी पेस्ट अगर हमें दिखता है, बग्स दिखता है, तो दिखना शुरू होता है तो हमारा एक्शन शुरू होना चाहिए. वो थोड़ा बढ़ जाता है ना तो कंट्रोल करना बहुत मुश्किल होता है. इसीलिए ये थोड़ा लाइव गार्डन, हमें भी लाइव रहना है. एक बार हमने प्लांट कर दिया ऊपर, कोई तो भी जाके पानी डाल गया, अरे चलो आ गया होगा स्पिनच निकलने के लिए, वैसा नहीं होता है. दिन में एक बार कम से कम अपने गार्डन में घूम के आओ. न्यूट्री गार्डन में तो घूम के आना ही है. कुछ डिस्ट्रक्टिंग थिंग्स अगर वीड्स आते हैं बीच बीच में, वो वीड्स निकालने होते हैं. और फिर जो इंसेक्ट बेस्ट जो भी जल्दी देखते हैं, टाइम पे देख लेते हैं तो कम आते हैं, तो बहुत अच्छा कंट्रोल कर सकते हैं. पेस्ट जो आते हैं उसमें जो भी पूरे मेंटेनेंस दो चीजों से करना पड़ता है. इंसेक्ट बेस्ट कुछ आता है या तो पत्ते खा जाते हैं, खाने वाले कुछ है जैसे कि कैटरपिलर वगैरह है वो खा लेते हैं. फिर और बीटल्स एंड बाकी जो है बहुत सारे इंसेक्ट है ना, वो पत्तों में का जूस निकाल लेते हैं. रस शोषक कीड़ी उसको मराठी में बोलते हैं हम, तो मावा है उसमें से. तो ये भी पत्ते वगैरह पूरा ऐसे खा लेते हैं तो डल हो जाते हैं ग्रीन, हरित उनका जो हरित द्रव्य जिसकी वजह से वो ग्रीन होता है वो कम जो कम हो जाता है, तो वो नहीं होना है. उसके लिए यूज करना है हमें नीम ऑयल. केमिकल में से देखो तो उसके लिए बहुत सारे है, रोगर है और कुछ हमला करके एक आता है, हम हमारे गार्डनर को बोले तो दोनों में से कुछ तो भी एक उठा के लाते हैं, लेकिन वो कभी भी हमें वो नहीं करना है. तो जो पत्ते खाने वाली जो चीज है वो नीम ऑयल से बहुत अच्छी कंट्रोल होती है. नीम ऑयल हमें स्प्रे करना है गार्डन पे. नीम ऑयल स्प्रेइंग के लिए यूज करते वक्त एक बात जरूरी ध्यान में रखना है कि ऑयल एंड वॉटर These are not miscible systems. तो दो लेयर बन जाते हैं, पानी नीचे रह जाता है, ऑयल का लेयर ऊपर हो जाता है. अगर किसी गार्डनर के हाथ में दे दो नीम ऑयल का बॉटल, चलो स्प्रे करो, तो वो कुछ देखेगा नहीं. वो पंप जो कंटेनर है उसमें अगर पानी डाल दिया, ऊपर से नीम ऑयल डाला और वो बस नोजल स्टार्ट करके वो स्प्रे करना शुरू कर देता है, उसको पता नहीं चलता है कि जो नोजल का जो एंड है ट्यूब का वो तो कंटेनर के बॉटम में रहता है. तो शुरू में वो पंप बहुत अच्छा काम करेगा और वो पूरा पानी एक क्रॉप पे या तो प्लांट्स पे स्प्रे कर देगा. एट द तो धीरे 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 ऑयल का लेयर नीचे जाके फिर वो लेयर वो ट्यूब में से नोजल में एंट्री करता है और आपका वो स्प्रेइंग पंप चोक हो जाता है. तो उनको पता नहीं चलता ऐसे क्यों आए. तो हमें सोचना चाहिए कि नीम ऑयल स्प्रे करना है तो वो मिसिबल नहीं है एट ऑल. वो पहले वाटर मिसिबल कर लेना है और वो मिसिबल वाटर मिसिबल करना है कि उसका इमल्शन तैयार हो जाता है. पानी नीम ऑयल उसमें एक टीस्पून आप लिक्विड सोप डालो, ऐसा एक टीस्पून लिक्विड सोप डालो और वो अच्छी तरह हिला लो, मिक्स कर लो. वो थोड़ा टर्बिड बन जाता है. टर्बिड यानी कि उसमें सॉलिड्स कुछ सेपरेट नहीं होते हैं, लेकिन पानी मिल्क दूध में अगर पानी मिला है तो जैसा हो जाता है मिल्की वाटर मिल्की बन जाता है. उस वक्त वो फिर बाद में प्लांट पे तो वो सोप की वजह से जो इमल्शन बन जाता है सरफेस टेंशन वाटर और ऑयल का दे वो एक दोनों में मिसिबल हो जाते हैं. और आफ्टर स्प्रेइंग ऑन टू द प्लांट्स पानी तो इवेपरेट हो जाता है और ऑयल ड्रॉपलेट्स वो लीफ पे हो जाते हैं. जो
बहुत बार रिपेयर करते हैं सारे इंसेक्ट्स को खाने के लिए, तो वो धीरे धीरे उनकी संख्या कम हो जाती है। तो नीम ऑयल स्प्रे करना है तो अभी कुछ प्रॉब्लम है वगैरह, तो थोड़ा फ्रीक्वेंसी बढ़ा देना चाहिए कि हर चार दिन के बाद एक तीन चार बार तो हमें इसे यूज करना है उसका। उसके बाद एक्चुअली है बायोपेस्ट के बारे में हमारी गुरु धनश्री मैडम वो बहुत ज्यादा बताएंगे आपको, उनका तो पीएचडी का पूरा रिसर्च है बायो पर। बायो के सामने मैं इस बोलू तो थोड़ा मैडम कुछ पता नहीं, ज्यादा नहीं बोल पाऊंगी मैं, लेकिन ठीक है। दशपर्णी अर्क होता है जो अपने लीव्स जो एनिमल नहीं खाते हैं ऐसे लीव्स कलेक्ट करके उनका पानी में एक्सट्रैक्ट बनाया जाता है, उसको बोलते हैं हम दशपर्णी। ये इंसेक्ट्स के लिए वो रिपेलेंट बनता है। कुछ इंसेक्ट्स में वो मॉडिफिकेशंस आ जाते हैं, जेनेटिक मॉडिफिकेशंस कि उनका अगला जनरेशन पैदा नहीं, तो ये बहुत अच्छा कंट्रोल पाते हैं वो बग्स पे और मावा और ऑल दोस। सिमिलरली टोबैको वाटर एंड शिकाकाई एक्सट्रैक्ट एंड इवन वेरी गुड इंसेक्ट रिपेलेंट्स है वो, और ये हमें यूज करना है। ऐसे नहीं है कि मेरे घर में मैं सीके के इलाके रख दी तो चलो साल भर, आपको अल्टरनेट यूज करना है इसका कि अगर मावा है गार्डन में कुछ प्रॉब्लम है तो फिर एक बार आप टोबैको स्प्रे करो, उसके पांच छह दिन बाद आप सीके के का करो, फिर नीम एक्सट्रैक्ट ले लो, नीम ऑयल ले लो, कभी दशपर्णी अर्क ले लो। ये जो रोटेशन में कुछ चेंज करते रहोगे तो वो पेस्ट भी कंट्रोल अच्छी तरह रहेंगे, अदरवाइज थोड़ा वो इम्यून हो जाते हैं किसी एक के लिए, तो चेंज करना चाहिए। इसीलिए वो इतना ज्यादा बड़ा लिस्ट दिया है, उसमें से मैक्सिमम जो आप घर में बना सकते हैं घर में ला सकते हैं, ठीक है। बायोफंगिसाइड्स में ट्राइकोडर्मा है, बेसिलस सब्टिलिस है, और बहुत ज्यादा है ब्लू कॉपर भी एक फंगिसाइड ही है जो में हम घर में बनाते हैं कॉपर बेस, वो बायो नहीं है, लेकिन बटर मिल्क अगर कॉपर वेसल में रख दिए थोड़ा 10-15 दिन और उसको हवा का कांटेक्ट होना चाहिए, कपड़े से उसका ऊपर का टाई करना चाहिए, तो वो पूरा कॉपर ये इसमें एक्सट्रैक्ट हो जाता है बटर मिल्क के वो खट्टा होने की वजह से, और उसको ब्लू कलर आ जाता है, वो भी फंगिसाइड करके से फंगिसाइड करके एक्ट होता है, अच्छा अच्छा फंगिसाइड बन जाता है। तो ये भी हमें अल्टरनेट थोड़ा रखना है, ट्राई करना है, सॉइल में मिलाना है, प्लांट पे स्प्रे करना है, एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट यूज ऑफ दिस पेस्टिसाइड्स एज अ प्रिवेंटिव रेमेडी एंड क्यूरेटिव। चलो थोड़ा शुरू करो, या तो फ्रूट पील एंजाइम है थोड़ा 15 दिन में एक बार, अगर जीवामृत फ्रूट पील एंजाइम एंड वेस्ट डिकम्पोजर ये थोड़े अल्टरनेट स्प्रे करते रहोगे ना तो ये इंसेक्ट्स भी कंट्रोल हो जाते हैं और सॉइल भी हमारी अच्छी फर्टाइल रहती है। देखो कि इंसेक्ट भी कौन से प्लांट पे ज्यादा आते हैं जिनकी हेल्थ अच्छी नहीं है, ह्यूमन साइकोलॉजी ह्यूमन बॉडी का जो नेचर है वही प्लांट का रहता है, फाइनली लाइव थिंग्स लिविंग थिंग्स है दोनों भी। तो जो लोग ज्यादा वीक है जिनमें खुद की प्रतिकार शक्ति ज्यादा नहीं है उनको ज्यादा अफेक्ट करता है कुछ भी वायरल आ जाता है, तो जो पहले से हेल्दी है इम्यूनिटी सिस्टम बहुत अच्छी है तो ये वायरल उनको कम अफेक्ट करता है, इवन बैक्टीरियल इन्फेक्शन भी कम होते हैं। तो हमें प्लांट हेल्थ का ज्यादा ध्यान रखना है, प्लांट मेडिसिन ये तो मेडिसिन बोलते हैं प्लांट के लिए, मेडिसिन ये हो गया तो ठीक है, फिर बग्स है तो निकालने के लिए ये करो वो करो, उससे ज्यादा है उनका हेल्थ अच्छा है तो एक प्रादुर्भाव कम दिखता है, ठीक है। एंड प्रिवेंटिव यूज उनका करके रहना है, करते रहना है। फर्टिलाइजर्स के बारे में हम सोचे मेंटेन कैसा करना है, तो फर्टिलाइजर्स की जरूरत होती है, होम कंपोस्ट जिनको पॉसिबल नहीं है या तो अभी शुरू नहीं किया है तो फिर अभी तो सीजन आ गया गार्डनिंग का पूरा, तो ठीक है वर्मी कंपोस्ट मिलता है वर्मी कंपोस्ट लाओ, नीम पेंट वुड एश बोन मील, ये लिस्ट मैं एक बार आपको दे चुकी हूँ। वेस्ट डिकम्पोजर के बारे में भी मैं आपको टेरेस गार्डन के टाइम बता चुकी हूँ। अभी ये फर्टिलाइजर का नया मैं आपको दिखा रही हूँ कि किचन गार्डन में हमारे किचन गार्डन के लिए हमारे न्यूट्री गार्डन के अच्छा हेल्थ के लिए हमारे किचन में ही डेली बहुत सारे फर्टिलाइजर्स तैयार होते हैं जो हम फेंक देते हैं, हमें पता नहीं चलता है कि वो फर्टिलाइजर्स है। तो उसमें से सबसे पहले आता है
जो हम दाल चावल सुबह शाम धोते हैं पकाने के लिए, उसका जो पानी है वो कलेक्ट करो और वो जाके ये प्लांट को दे दो। वो बहुत अच्छा फर्टिलाइजर है, मत वेस्ट करना। जिनके घर में नॉनवेज खाया जाता है तो मीट फिश चिकन जो भी हम ला पानी में, वो जो पानी निकलता है वो क्रॉप्स के लिए अच्छा होता है। जो नॉनवेज खाते हैं उनके लिए है, नहीं खाते हैं उनके लिए जरूरी नहीं है। देन सीरियल्स हम डालते हैं स्प्राउटिंग के लिए, स्प्राउट्स के लिए हम सीरियल्स पानी में डाल के रहते हैं 12-14 घंटे। वो पानी का कलर देखो, कुछ ना कुछ कलर आता है वो पानी को। वो प्लांट्स के लिए बहुत अच्छा हेल्थ टॉनिक है। तो वो पानी भी कभी सिंक में नहीं डालना है, वो एक बकेट में कलेक्ट करना है। किचन के कोने में मेरी हमेशा एक छोटी बकेट रहती है और दिन में से ये जो भी निकलता है वो बकेट में भर के इमिडिएटली अपना अपने जो काम लेते हैं वो खत्म होने के बाद जाके वो प्लांट्स को देख के आना है। बहुत अच्छा रहते है सब। टी पाउडर तो है, हम कंपोस्ट में भी डालते हैं, हम डायरेक्टली सॉइल में भी डाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। एंड एग शेल्स, जहाँ पे एग्स खाए जाते हैं हम एग्स तो हम फेंक देते हैं पौधा। एग शेल कंपोस्ट में बहुत लोग डालते हैं लेकिन वो ब्रेक नहीं करते हैं ठीक से, उसके अनलेस पाउडर नहीं बनाते हैं तो वो ब्रेक होने में, जब भी मैकेनिकली हम कुछ करते हैं तो वो ब्रेक हो सकते हैं, नहीं तो फिर ऐसे कंपोस्ट में डाले रहे तो नहीं होता है कुछ ज्यादा इफेक्ट। तो उसका इफेक्टिवनेस जो कंपोस्टिंग है उसका, वो भी कर माइक्रोब जो रहते हैं हमारे कंपोस्टिंग में वो एग शेल को भी कंपोस्ट में कन्वर्ट कर देते हैं, लेकिन उसके लिए उसकी पार्टिकल साइज छोटी होनी चाहिए। तो एग शेल का यूज हम ऐसा करते हैं, एग शेल स्टोर करके रखो। एक बहुत बड़ी केयर इसमें लेनी है कि जब भी हम अंडा तोड़ते हैं एग्जैक्ट हम उसके दो हाफ बनाते हैं, तो बिफोर पुटिंग इट डाउन, ये दो हाफ जो हम हाथ में लेते हैं अंडे के दो टुकड़े, नीचे रखने से पहले वो सिंक में पानी के नीचे पकड़ो इमिडिएटली, वो अच्छी तरह पानी से धो लो और फिर रख दो सूखने के लिए। एक बॉक्स रहता है उसमें हम डाल के रख देते हैं, और कितना भी इसमें और ये पूरा क्रश किया तो उससे और 2-3 गुना मैं वॉल्यूम उसमें डाल सकती हूँ। और जो बहुत बड़ा हो जाता है तो फिर उसको मिक्सी में डाल के क्रश करना है। आजकल मिक्सर में जो सबसे बड़ा पॉट आता है यूज नहीं करते, बहुत बार ऐसे रहते हैं हम चटनी जा रही यूजुअली यूज करते हैं, तो जो पुराने मिक्सर का संभाल के रखो, उसमें से कभी तो भी 3-4 महीने में एक बार क्रश कर दिया तो साल भर का हमें एग शेल पाउडर मिल जाता है। और ज्यादातर ये एग शेल पाउडर कंपोस्ट में डालो, सॉइल में डालने से सॉइल में भी हो जाएगा, क्योंकि हम अगर सॉइल जो भी हम गार्डन सॉइल यूज कर रहे हैं किचन गार्डनिंग के लिए, वो सॉइल में भी हमारे कंपोस्ट है तो वो सब माइक्रोब्स जो है जो एग शेल का कन्वर्जन करने वाले वो सॉइल में भी है कंपोस्ट में भी है। और हम वेस्ट डिकम्पोजर स्प्रे कर रहे हैं, एंजाइम हम सॉइल पे स्प्रे कर रहे हैं, तो वो सब बैक्टीरिया अपना काम करके इसमें का कैल्शियम प्लांट्स के लिए दे देंगे। एग शेल पाउडर इज वेरी रिच इन कैल्शियम, अराउंड 46% या तो 36% कैल्शियम है उसमें, तो अच्छा यूज है। फेंक देने से पहले हम पाउडर बनाओ। जिनके घर में अंडे नहीं खाते वो दूसरे से ले लो, मेरी सारी सहेलियां मुझसे ले जाती है जिनके घर में अंडे नहीं लाते हैं। अच्छा एंड जो हमें नहीं फेंकना चाहिए, ऐसा इजिएस्ट फर्टिलाइजर फॉर अवर न्यूट्री गार्डन। यहाँ पे मेरा प्रेजेंटेशन आज के लिए खत्म होता है, कल हम माइक्रोग्रीन। मैडम प्रमिला मैडम, मला एक प्रश्न विचारायचा होता। आम्हाला जर सुरणाची लागवड करायची आहे तर ती सुरणाची लागवड जी आहे त्याच्यासाठी मातीचं प्रपोर्शन आणि कशा पद्धतीची असावी? आता मी कंद भाजीसाठी जे तुम्हाला सांगितलं ट्यूब रूट्स के जो बताया है ना सॉइल कंपोजिशन, भुसभुशीत माती हल्की मिट्टी हल्की होनी चाहिए, कंपोस्ट ज्यादा होना चाहिए उस मिट्टी में। और अगर आपके पास जो मिट्टी है वो ग्रिटी सॉइल नहीं है, वो एलोविल सॉइल बोलते हैं, तो थोड़ा सैंड का प्रोपोर्शन बढ़ा दो और कंटेनर या तो जमीन पे भी लगाओ, तो पानी जितना डाला है ना वो सॉइल गिली होने के बाद पानी नीचे चला जाना चाहिए कंटेनर के नीचे, ज्यादा रिटेन हो गया तो वो सड़ जाता है। जो कैरेट के लिए सब ट्यूबर के लिए जो प्रिकॉशन है वही इसके लिए भी वही है। रिवर सैंड मिलत नाही तर काय करायचं? कैन यू टेल अस फ्रूट पील एंजाइम?
फ्रूट पील एंजाइम. ओ जयश्री कजरिया मैम आपको बोल चुकी है मैम, आपको जब सकेलेंट सिखाया था उन्होंने. हाँ 1:3:10. हाँ ओके, वो पील्स के बारे में. हाँ अगर 100 ग्राम अगर फ्रूट पील ले तो 1 लीटर के लिए 1 लीटर वाटर, 300 ग्राम फ्रूट पील्स एंड 100 ग्राम जगरी ऊपर प्रोपोर्शन है. हेलो मैम, थैंक यू. इलायची का कुछ पॉटिंग मिक्स का क्या है? इलायची को रोप लगाएगा पॉटिंग मिक्स. व्हाट कशा साठी म्हणाला मॅडम? इलायची, इलायची कावडा इलायची मी नाही लावली आहे मॅडम. मी रोप आणले इलायचीला थोड़ा सा के लिए ह्यूमिडिटी बहुत ज्यादा जरूरी होती है. ठीक है, ह्यूमिड सॉइल उसको चलती है. वो स्पाइस गार्डन में हम देखते हैं तो ऊपर सारे बड़े बड़े नारियल्स और सुपारी वो पेड़ है उनके नीचे वो लगाते हैं. हम इधर गए साउथ. ठीक है, ड्राई वेदर में वो उतनी अच्छी नहीं आती है. फिर भी चहाच्या मळ्यांचं जे कंपोजिशन आहे की तिथलं पाणी पटकन घरंगळत गेलं पाहिजे अशा ठिकाणी येते वेलची. मॅडम मॅम एक्सेल तुम्ही सॉइल मध्ये टाकू शकता का? डायरेक्ट सॉइल मध्ये टाकू शकतो आपण, पण कंपोस्ट मध्ये टाकलेलं जास्त इफेक्टिव्ह. ओके ओके मॅडम, मला विचारायचं रोप टाकल्यावर उगवून चांगले होतात पण पुढे चांगली त्याची वाढ होते, मुळ घट्ट होत नाही. कशाची कशाची रोप? कोथिंबीर किंवा मेथी वगैरे लावली ना. कोथिंबीर मेथीला पाणी जास्त होतं तुमचं म्हणून ती रूट जमिनीत ती राहत नाही. पाणी कमी करा त्याचं पहिली गोष्ट. पाणी स्प्रे करायचं अशा वेळी, म्हणजे स्प्रे म्हणजे आपल्या घरातल्या स्प्रे बॉटल छोटासाच वापर असतो किंवा पाणी कमी ठेवा. जास्त पाण्याने हे होतं. दुसरी गोष्ट बुरशीमुळे पण ती मोठं, जर पाणी जास्त झालं आणि जमिनीत बुरशी असेल तर ती कुजतात. चहा पावडर जे तुम्ही सांगताना मॅडम, चहा पावडर मध्ये दूध आणि साखर दोन्ही असतो ना. हाँ उसमें दो ये है. अगर मुझे बोला तो मैं जो डालती हूँ खुद में चाय छान लेते हैं हम, उसके बाद इमीडिएटली वो मैं पानी के नीचे पकड़ती हूँ सिंक में. एक बार वापस वो बर्तन में डालो चाय पाउडर जो हमारे छाननी पे रहती है, वो बर्तन में डालो, पानी डालो, वापस छान लो. इससे मिट्टी ये दूध का जो ट्रेसेस है और शक्कर वो धो जाती है, फिर उसमें फंगस नहीं आता है ज्यादा. यूजली वो वैसे ही अगर हम शुगर के साथ या दूध के साथ अगर प्लांट के पॉट में डाल दिए तो वो बहुत ज्यादा फंगस हो जाता है उसपे. लेकिन अगर आप और किसी की राय मुझे एक दिन बताया, ताकि वो जो भी फंगस ग्रो होता है वो अच्छा होता है कंपोस्टिंग के लिए. तो डिपेंड्स कि मुझे लगता है नहीं होना चाहिए, या तो पॉट में डायरेक्टली नहीं डालना चाहिए, हम कंपोस्ट में ही डालना चाहिए. और कंपोस्ट के लिए शुगर भी थोड़ा बहुत होना, वो कंपोस्टिंग में जो माइक्रोब्स बढ़ते हैं उनके लिए थोड़ा अच्छा होता है. तो कुछ बुरा नहीं है वो शुगर के साथ या मिल्क के साथ भी आप डालो. पंटी धुवून घ्यायची का मग चहाची पावडर? तुम्ही कुंडीत डायरेक्ट वरचेवर टाकणार असाल तर धुवून घ्या, ती कंपोस्ट मध्ये घालणार असाल तर तशीच टाका. मॅडम आपण कॅप्सिकम चिरतो जेव्हा घरी आपण टाकून रोप येऊ शकतात का? सुंदर रोप येतात. बेल पेपर का जो सॅपलिंग्स आहे ना वो ज्यादातर वैस तो हम तो 2-4 पेड़ लगाने के लिए जाते हैं उधर, कम से कम 100 सीड्स का छोटा पैक मिलता है हमें. ठीक है, वो जनरेशन एबिलिटी कम हो जाता है. तो इससे अच्छा है कि जो भी बेल पेपर हम खाने के लिए घर में लाते हैं उसका सीड निकाल के तो आ जाते हैं सैपलिंग उसमें से. ये पानी हमारी गरज नहीं है, पानी काही गरज नहीं है, सुकवायची पण गरज नहीं है, डायरेक्ट टाकायचे. होय होय, बाकीचे तो तसे डायरेक्टली पेरा, खूप छान रोप येतात. म्हणजे मी माझ्याकडची रोप तशी असतात. थँक्यू मॅडम. हे शंख जे येतात मातीमध्ये छोटे छोटे शंख, त्याच्या कंट्रोल त्याला ऍक्च्युअली हाताने उचलून टाकणे हे सगळ्यात जास्त सोल्युशन सांगतात. कारण स्नेल किल वगैरे जे येतं त्याच्यासाठी, ते स्नेल किल पुन्हा
पेस्टिसाइड सारखं आहे जे तुमची माती नसवत. सकाळच्या वेळी वगैरे जास्त असतात ते बाहेर किंवा रात्रीच्या वेळी, तर सकाळी लवकर उठून जरा बागेत एक चक्कर मारली तर ते गोगलगाई होऊन जात. ओके मॅडम, अंड्याची पावडर किती वेळा घालायची? कसं आहे कंपोस्टिंगचं, तुमचे दोन चार लेअर झाले की एक टीस्पून त्याच्यामध्ये टाका, बाकी मातीमध्ये एकदाच घाला. मातीमध्ये आपण पॉटिंग ज्यावेळी गार्डन सॉइल बनवतो काहीही लावताना, त्यावेळी जिथं नीम पावडर टाकायची आहे आपल्याला, बोन मिल आपण टाकायचं तिथं, त्यावेळीच तुम्ही एक दोन तीन टीस्पून अंडा पावडर टाका. आता कुंडी तयार आहे ना, तर वरती जरा खुरपून एक टीस्पून टाका एकदा, त्याच्यानंतर एक वर्षातून हार्डली दोन वेळा. ओके मॅडम, आपण टोमॅटोची पण लावू शकतो का? टोमॅटोची पण लावू शकतो. येस, म्हणजे आपण घरात टोमॅटो आणून त्याची जी बी येते अगदी अगदी लावू शकतो. हो, काय हो जो हम घर मे लाते है सीड्स टोमॅटोज या सॅपलिंग्स लाते है, तो फॉर द फर्स्ट टाइम वो कुछ क्रॉस वैरायटी रहता है, ठीक है, तो नेक्स्ट टाइम का उसका फ्रूट सिमिलर नहीं आता है, कुछ मॉडिफिकेशन नजर आते हैं, या तो क्रॉप यील्ड थोड़ा कम आता है, लेकिन हमारे लिए चलता है ना, थोड़े थोड़े छोटे फर्स्ट टाइम बहुत ज्यादा आते हैं, दूसरे टाइम कम, लेकिन अच्छा है हमारे लिए. किसी टाउन में कुछ कनेक्शन है और पुराना वैरायटी किसी से मिलता है तो वो लाना ज्यादा, ट्राई सीड्स हम हमारे गार्डन से रखते जाना नेक्स्ट हार्वेस्टिंग के लिए, वो ज्यादा अच्छा है. डायरेक्ट टाकायचं का म्हणजे बागेत झाड असतील कुंडीत ते कसं टाकायचं? म्हणजे तुमचे किचन वेस्ट आपण कंपोस्ट होम कंपोस्ट टाकायचं का? नाही नाही, डायरेक्ट नाही टाकायचं. बरं, म्हणजे कंपोस्टिंग करता वापरायचं असतं, पण कंपोस्टिंग काही दिवसांचं नाही तुमचं आपलं तुम कंपोस्टिंग झालं नाहीये का तुमचं होम कंपोस्टिंग? कुठेतरी होईल मग ते कंपोस्टिंग कवर. घरातच आपण आपल्या छोट्या बकेटमध्ये करताय, तर थोडं मोठ्या बॅरलमध्ये करताय, तर गोळा करायचं. हो, रोजचा कचरा त्या खड्ड्यात किंवा बकेटमध्ये टाकत जायचा, छान खात होत त्याचा. केळ्याची सालं आणि सरफलं मिक्स करून मी पावडर बनवते. हो, ती पण चालते. मातीत मिक्स करा आणि एक फ्रूट प्लांट्सच्या बाबतीत मी म्हटलं की त्याच्या फ्लॉवरिंग स्टेजला त्याला ऍडिशनल कंपोस्टिंगची खूप गरज असते, वेलांना आणि फ्रूट प्लांट्सला पण. ऍडिशनल कंपोस्ट आपण प्रत्येक वेळी टाकतो ना, त्यावेळी त्या कंपोस्टमध्ये ह्या सगळ्या गोष्टी आहेत का बघायच्या, नाही तर त्यावेळी मिक्स करून ते टाकायचं. अच्छा, आणि कंपोस्ट मध्ये टाकलं तरी चालेल? हा, आणि कंपोस्ट मध्ये डायरेक्ट कंपोस्टिंगला जेव्हा आपण किचन वेस्ट टाकतो ना, त्याच्या बरोबर पण टाकलं स्पेशली एग शेल, तर ती तिथे जास्त. वर्मी कंपोस्ट मध्ये सगळ्यात छान, वर्मी वर्म्स ना खाण्यासाठी जे आपण किचन वेस्ट टाकतो ना, त्याच्या बरोबर जर अंड्यांची पावडर टाकली तर ते सगळ्यात जास्त लवकर कन्वर्जन करत आहे. व्हॉट हॅपन्स, ओके, दॅट कॅल्शियम इज नॉट इझिली अवेलेबल फॉर प्लांट्स ऍज इट इज. प्लांट्सला ते एक्सट्रॅक्ट करण्यासाठी त्याच्यामध्ये हेल्प करतात ते सगळे मायक्रो ऑर्गॅनिझम्स, ते त्या कॅल्शियमचा फॉर्म प्लांटला ऍब्सॉर्बेबल फॉर्म मध्ये चेंज कन्वर्ट करत असतात, आणि म्हणून ही एक शेल पावडर कितीही कॅल्शियम रिच असली तरी ती त्या मायक्रोबियल प्रोसेस मधून जावी लागते, मग ती त्या प्लांट्सना मिळते. मग ती मायक्रोबियल प्रोसेस सगळ्यात जास्त तुमच्या कंपोस्ट मध्ये होत असते, आणि थोडीफार कुंडीतही होते पण तिथं ती स्लो होणार. कॅबेजला म्हणजे कोबी लावला होता घरात, त्याला त्याला ना अशी छोटी छोटी बऱ्याच वेळा नंतर तो असंच होऊन ते म्हणजे कोबी यायच्या आधीच त्या लीफ पानांना अशी बारीक बारीक छोटी ती आळ्यांनी आणलेली असतात, आणि एका त्या गड्ड्यामध्ये आळ्या घुसल्यात की त्या आपल्याला दिसत नाहीत. त्या वाफळामध्ये सगळीच एकदम म्हणजे सगळीच खराब होऊन जातं, त्याला काय करावं लागेल?
सुरुवातीपासून त्याची काळजी घे मॅडम. कोबी लावला ना पहिल्यापासून की मी सांगितलं तसं की त्याची सुरुवातीची खालची पानं काढत राहा, म्हणजे तो जमिनीपासून जरा वर वाढू द्या आणि त्याच्यावर फ्रूट हे गोमूत्र किंवा तंबाखूचं पाणी फ्रूट पील हे तुम्ही प्रत्येक आठवड्याला अल्टरनेट स्प्रे करत राहिला ना तर ह्या आळ्या वगैरे तिथे येत नाही. वाफ्यातच लावते, वाफ्यामध्ये पण ते येतच आहे. म्हणजे मी तीन चार वेळा प्रयोग केला आणि तो तीन चार वेळा मी त्याला स्प्रे कशा कशाचा आणि गोमूत्राचा केला होता. कितीदा? काय आठवड्यातनं तीन दोन तीन दिवस, जेव्हा जेव्हा पहिल्यांदा दिसायला लागल्या की ते दिसायला लागणार का पाणी जास्ती होतंय त्याला का पाणी पाणी जास्त झालं तर तो कुजतोच. म्हणजे त्याला रूटची पाणी कमी पाहिजेच आहे. कॅबेजला वगैरे पाणी थोडस म्हणजे ह्याच्या पालेभाज्यांपेक्षा ठीक आहे, पण ती काळजी घ्या की तो जमिनीपासून नीट वर उचललाय ना, त्याच्या पानांवर आपलं पाणी पडत नाहीये ना, आणि जास्त वेस्ट डिकम्पोजर आणि फ्रूट पील एन्झाइम ह्याचा थोडा वापर वाढवा. होम कंपोस्टच वापरतो आम्ही घरी. होम कंपोस्ट हे फर्टिलायझर झालं. मी आता इथे वेस्ट डिकम्पोजर आणि एन्झाइम जे बोलते ना ते फर्टिलायझर एज वेल एज इन्सेक्ट रिपेलेंट. ओके मॅडम, तंबाखू तयार कसं करायचं आणि वापरायचं कसं? साधारण एक लिटर पाण्यामध्ये एक एक टेबल स्पून तंबाखू रात्रभर भिजत आणि ते सकाळी गाळून ते पाणी अजून 50% डायल्यूट करा, त्याचं 2 लिटर करा आणि ते स्प्रे करा. थँक्यू मॅम. ब्लू कॉटर पाण्यामध्ये तंबाखू 1 लिटर पाण्यामध्ये 1 टेबल स्पून. मॅम ट्यूबर साठी काय कंटेनर साईज लागते? ट्यूबर साठी कमीत कमी 1.5 ते 2 फूट हाईट पाहिजे मातीची. मातीची आणि कॅबेज साठी? कॅबेज साठी 1 फूट भर चालते. मी तुम्हाला प्लास्टिक बॅग मधला दाखवलं, 1 फुटाच्या आतल्या आहेत त्या सगळ्या. तुम्ही आपण मुळा आणतो बाजारातनं उदाहरणार्थ किंवा गाजर आणतो, त्याची कधी कधी एकदम मोठं गाजर ते बुडापासून शेंड्यापर्यंत त्याची किती हे असते बघा लांबी, टिकल खाली जायला लागतं त्याला जमिनीमध्ये, तेवढीच मिनिमम माती असावी. आणि वांगी वगैरे टोमॅटो यांना साधारण तेवढी लागते यांना 1.5 फूट. वांगी टोमॅटोतला फरक दाखवला मी, वांगी टोमॅटो वांग्यांमधला फरक मी तुम्हाला मगाशी हायलाइट केला. सॉरी, टोमॅटोतला किती दिवस ठेवता येतो? 10 ते ब्ल्यू कॉपर एकदा केलं की गाळून घेऊन ते 6 महिने टिकत, पण ते तयार होत असताना 1-15 दिवस तांब्याच्या भांड्यात ठेवायचं, त्याला कापड बांधायचं आणि ते रोज हलवायचं एकदा आणि सावलीत ठेवायचं. हॅलो मॅडम, घरी लाल भोपळा लावलाय. हॅलो बोला. मॅडम घरी लाल भोपळ्याचं झाड लावलंय, त्याला 3-4 पानं झाली आहेत आणि त्याच्या पुढे वाढत नाहीये. कशात लावलाय? केवढी कुंडी केवढी आहे? 10-12 इंचची आहे. 10-12 इंच म्हणजे 1 फूट खूप कमी आहे. ती भोपळ्याच्या वेलाला खूप मोठा कंटेनर पाहिजे, ठीक आहे, पण तरी सुद्धा आता 3-4 हे आलाय तर त्याला जरा त्याच्या बाजूने चाळून घ्या, थोडं कंपोस्ट घाला त्याची म्हणजे कशा कुंडीत आहे तर थोडेसे खूप उन्हामुळे काय होतंय का जरास त्याची जागा बदलून बघा. यायला पाहिजे वाढायला, वेल तर वाढायला पाहिजे. ठीक आहे मॅम. हॅलो मॅम, हाऊ टू यूज वेस्ट डिकम्पोजर? मी किचन गार्डनच्या वेळी तुम्हाला सांगितलं होतं, वेस्ट डिकम्पोजर हे तुम्ही सॉइल एनरिचर म्हणून सॉइल वर तुम्ही स्प्रे करू शकता. कंपोस्ट साठी ते कंपोस्टिंग कल्चर आहे, त्याने फास्टेस्ट डिकम्पोजिंग खूप चांगल्या प्रकारचं खत आणि त्या बॅक्टेरिया आहे त्या खूप प्रकारांनी, जे दशपर्णी अर्क करताना तुम्ही पाण्याऐवजी वेस्ट डिकम्पोजर वापरलं तर ही जी वेगवेगळी ती 10 पानं जी आपण वापरतो जनावर खात नाही आणि त्याचं जे एक्स्ट्रॅक्ट आपल्याला आपल्या सॉल्व्हंट म्हणजे पाण्यात हवंय तर ते एक्स्ट्रॅक्शनचं काम वेस्ट डिकम्पोजर मधल्या बॅक्टेरिया ह्या जास्त चांगल्या प्रकारे करतात. म्हणून जीवामृत साठी किंवा दशपर्णी अर्क करण्यासाठी पाण्याऐवजी वेस्ट डिकम्पोजरचा वापर रिकमेंड केलेला आहे. माती भुसभुशीत करतं वेस्ट डिकम्पोजर, म्हणजे ज्याला सजीव माती म्हणतो, मातीला जिवंतपणा आणतो, माती तुमची सकस माती बनवण्याचं काम हे वेस्ट डिकम्पोजर करत असतात. त्याच्यामुळे त्याची पाणी कॅन वी स्प्रे वॉटर
on it? Yes. Okay. So how do we use shikakai? Shikakai ratri bhijat ghalaychi 4 shenga 1 liter madhe gaalun ghyun dusrya divshi te pani phavarayche zadanga. Thank you. कंपोस्ट मध्ये ताक घालू शकतो आपण, पण खूप तुम्ही तुमच्या कंपोस्टिंगची एक 20 लिटरची तुम्ही बकेट मध्ये कंपोस्टिंग करता आणि त्याच्यात 1 लिटर ताक ओतलं तर तो खूप चिखल होईल. ताक घालताना थोडस डायल्यूट करून आणि ते इव्हनली स्प्रे करा, असं एका जागेवर ओतू नका, चिंपड्या शिंपडल्यावर करायचं. हा केव्हा. थँक्यू मॅम. मॅम व्हॉट इज ब्ल्यू कॉपर? नाही कळलं मला ते. ताक जर तुम्ही तांब्याच्या भांड्यात ठेवलं किंवा पितळेच्या तर त्याला आपण कळक नाही म्हणतो, मला कळकत ते ताक. तसं कळकवलेलं ताक म्हणजे कॉपर लीच आउट होत त्या भांड्यातलं, ते ताकात येत. ओके, त्याला ब्ल्यू कॉपर म्हणतो. पण मग ते कसं करतात? सांगितलं की नाही, ताक आंबट ताक तांब्याच्या भांड्यात भरून ठेवायचं, त्याच्या फडक्याने त्या भांड्याचं तोंड बांधायचं 15 दिवस आणि सावलीत ठेवायचं, रोज एकदा हलवायचं, ते तयार होत. आणि ते तयार झालं की नाही याची साधी टेस्ट आहे. त्या फडक्याने तोंड बांधलेलं भांड ना फडकं काढायचं आणि त्याचा श्वास घ्यायचा नाकाने, नाकाने त्या ताकाचा वास घ्यायचा. एका स्टेजला ना तुमच्या नाकात अशा झिंझिने येतात त्याने, म्हणजे तुमचं ब्ल्यू कॉपर तयार झालं. आणि मग ते जर तुम्ही झाडांवर फवारलं ना तर बुरशी पण जाते आणि बरेचसे इन्सेक्ट पण जातात त्याने. पण मग त्याला डायल्यूट करायला लागतं? डायल्यूट करायचं की 10 ml वगैरे हार्डली टाकायचं ते 1 लिटर मध्ये. मॅम विथ माय वेस्ट डिकम्पोजर आय हॅव गॉट अ बॉटल ऑफ बायो एनपीके, हाऊ टू यूज बायो एनपीके? बायो एनपीके पाण्यात डायल्यूट करून ते झाडांना अळवणी करायचं. कॅन यू स्पीक इन हिंदी ऑर इंग्लिश प्लीज? ओके ओके, डायल्यूट इट इन वॉटर. And अब जब पौधे को पानी देते है ना तो उसमें वो बायो एनपीके डालो और वो पानी के साथ पौधे को दे दो. और व्हाट प्रोपोर्शन? वो बॉटल पे दिया होगा मोस्टली, उसका कॉन्सेंट्रेशन कुछ भी नहीं दिया है, उसका कॉन्सेंट्रेशन कितना उस पर डिपेंड करेगा. लेकिन अभी कितना कितने ml का बॉटल है? स्मॉल 100 ml 50 ml 100 ml. ओके, 10 ml पर लीटर डाल के देखो शुरू में. लेकिन वो जब भी आप वो एनपीके डाल के वो पानी दे रहे हो ना, प्लीज इंश्योर कि हमारे पॉट में हम पानी डालते हैं वो आधा पानी नीचे बह जाता है, अपने सारे एनपीके उसमें वेस्ट जाएंगे. तो पानी उतना ही डालो जितना वो मिट्टी के लिए काफी है, जस्ट टू मॉइस्ट इट. ओके, ज्यादा पानी नहीं डालना. थैंक यू. थैंक यू. आई थिंक हम क्वेश्चन आंसर अभी आज के लिए बंद करते हैं. जो भी है आपके बचे हुए क्वेश्चन हम कल उसके बारे में डिस्कस कर सकते हैं. दीपाली मैम. हेलो, मनमोहन सेशन कंटिन्यूअसली. प्रमिला आई हैव सम शुगर, कंटिन्यूअस स्पीकिंग रिड्यूसिंग द शुगर. लेक्चरर्स ने यू शुड टेक अ ग्लूकोज, ग्लूकोज लेवल नीचे जाएगा. सो कंसिस्टेंटली शी इज बिजी विद द lectures on kitchen gardening and all the best for next session. कल के session में भी ये continue होने वाला है और नए नए concepts लेके प्रमिला आ रही है. Thank you very much प्रमिला for such a nice lecture. Task सबके लिए seeds collect करने हैं घर में ही, vegetables के seeds collect करो, dry them, keep them in the paper packets, not in the plastic. Increase the humidity inside and the seeds may decompose. The task is seed collection. Pramila, have a rest and yes, get ready for the next session. Bahut hi acha raha session. At the end, again, shuru ke liye jo hua uske liye main bahut dilgir hu. Wo mera keyboard ka kuch problem tha, baad mein wahi keyboard kaam kar raha hai. Aur ghar mein akeli hu to mujhe suggestion dene wala koi nahi tha, aaj ye karke dekho. नितीन, करिश्मा, दीपा, वेदश्री, विवेक चव्हाण सर, थँक्यू व्हेरी मच. लेट्स सी टुमॉरो.